He has also authored many national and international research papers and many books, especially the book Gates Architecture and Planning. I personally thank you, sir, for this book, because this book doesn't known as a Gate Architecture and Planning, but it is known as a BK Das book. Today, Das sir will be sharing his expertise in statistical tools for research. We are excited to learn from him and gain a deeper understanding of how to use statistical tool effectively in our own research project. Please join all the participants to give a warm welcome to Dr. Bijoy Kumar Das sir. Over to you, sir. Yes, thank you, Divya, for the brief introduction, and feel privileged that I'm known as Gate Book by BK Das. So, so it's more than the biodata that I gain. So thank you, Divya, once again, and also to Subrajit. I had been with him in the AKTU for last 5-6 years as a external member for the PhD guidance, and I'm really privileged that very often the schools are organizing the research methodology or the research related QIPs. Every month we see one or two QIPs going on throughout the country. So that's a good sign that the research has slowly picked up. When we were at your level, we say, like after we completed the masters, the research was very few. Means opting for the research was not up to that mark which other branches of engineering used to claim. So masters was also very less at that time. So in the inaugural session, what Vandana Sahagal ma'am, what she said, that in her time, that was quite earlier, that masters was not very common. So getting a bachelor's degree, that of a 5-year program, was a great thing to achieve, and being an architect. But today the everything is changed. The world is changing. We are moving ahead. Masters are very common, so everyone, most of the students, go for the master's program. They are specialized in one thing or other, and a few of them also opt for the research program. That's a good. This is the way our whole fraternity grows, because if we are not moving for the research, we are at the stagnation level. So the more the institutions pick up the research, the more we grow. And if the research grows, the whole country grows. Okay. So we have seen quite a good deliberations by today morning by my colleague S.K. Mandal sir, a wonderful Fulbrighter. He is a proud pickup in our institute, and being a member of this QIP program and delivering such a insightful was really inspiring, and it will help all the participants, those who are in this QIP program. And a post-lunch session, I am there with research statistical tool in research. So let me share my screen. Divya, is it? No, sir. It is still not shared. Yeah, I think. Is it there? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. It is visible. Thank you. बहुत बार ऐसा होता है ना कि शेयर करते हैं लेकिन आता ही नहीं है कुछ. Yes, sir. Yes, sir. हमारे यहाँ तो फुल स्क्रीन ही है. अच्छा सर, यहाँ पे जो प्रेजेंटेशन मोड है ना, ये पीपीटी में ये जो पावर पॉइंट वाला जो सिंबल है नीचे राइट हैंड कॉर्नर में वॉल्यूम के सिंबल के बगल में, उसको कर दीजिए. हां, वो तो कर दिया. नहीं सर, नहीं, आई थिंक ही हैज टू शेयर. सर आपके पास दो ऑप्शन आया होगा, सो फुल स्क्रीन शेयर वाला आपको ऑप्शन ऑप्ट करना पड़ेगा, नॉट ओनली प्रेजेंटेशन बट फुल स्क्रीन शेयर. ओके, लेट मी चेंज. स्टॉप प्रेजेंटेशन हम कर रहे हैं, देन प्रेजेंट नाउ. शैल आई गो फॉर अ विंडो? एंटायर स्क्रीन शेयर कर देते हैं, फिर पावर पॉइंट हम चला देंगे. यस
यस वो इंटायर बेटर स्क्रीन रहेगा। ओके ओके अब ठीक है, सर। इज इट फाइन दिव्या? नो सर, इट इज नॉट सर, प्रेजेंट शेयर्ड, नहीं हो रहा है। शेयर्ड नॉट, कुछ आया कि नहीं? नो सर, नथिंग, वी आर नॉट गेटिंग एनी स्क्रीन अभी। सर मैं प्रेजेंट करूं, आप प्रेजेंटेशन दे देना। यस दैट कुड बी अ गुड आइडिया बिकॉज़ आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड इट। पिल्लई हनुमान सर के साथ प्रॉब्लम हुआ था, दैट जी वुड सर। बी अ गुड आइडिया। सर आप आप मुझे चला दो। गाइड करते जाना। हाँ जी ठीक सर, ठीक आप ठीक मुझे ठीक गाइड करते ठीक जाना। ओके ठीक। सो दिव्या वाज अलर्ट विथ, सो शी आस्क्ड फॉर द प्रेजेंटेशन पहले ही। Yes, I think now it's fine. Absolutely, sir. Okay, thank you. So, this session is all about the statistical tools for research. हम लोग जो tools इस्तेमाल करते हैं research में, और we architects ना थोड़ा we have a backseat in this mathematical world because whenever we see long calculation or lengthy calculations or the graph, we run away. This I have observed while preparation for the GATE. Na, BR students, thoda they are reluctant with the mathematics. But once, if anyone is in research, to wo bhagne se kaam nahi chalega. You will have to be with it. Okay, and it requires good amount of time and effort. So whatever be the statistical tools, if you apply in your research, that has to be thoroughly gone through it. And as per the UGC regulations, now we have that a mandatory coursework. So before you start your research work, you should have that required credit. And in that credit, there is a paper research methodology. So that is universal throughout India, and any domain of research you want to do, whether it is engineering or arts or humanities, science, architecture, planning, you will have to go for the research methodology. In our institute, it's a 3-credit program and it is mandatory. And the sad part is that a quite good number of students fail in that particular subjects. From architecture, we have seen. But you will have to clear that paper. And the subject is taken by the engineering people. And the whole methodology that they adopt is the engineering based. So we are still not able to tune it with architecture and planning. We are going it with the mainstream. But the thing is that keep theory is there. Theory is whatever theory that is taught there in the research methodology class, that is applicable. Only thing is that we are not able to find it. When Subrajit is there with on the video mode, then I have got some strength. Otherwise, I was feeling fully blank with it. So I I think the research methodology program, I don't know whether in AKTU it is with the whole engineering course or it is separate with this. No, it is separate. We have in our faculty, and each department has its own, each institution has its own research methodology course. That's wonderful. That's wonderful. So that will have the as per the needs of the architecture and planning students. That's a wonderful effort that is shown by the university. Still, we are not able to do that, and we are struggling with it. So when the students move from that mandatory coursework to the start of the research, a guide is allotted to them, and they explore what area of research they can do. It all depends upon the choice of the candidate, and many times the students don't know what to do. They are very vague. क्या करना है, कैसे करना है, मीन्स इट इज कुछ पता नहीं है. तो इट्स द रोल ऑफ द गाइड इन ऑर्डर टू गिव देम इनसाइट अबाउट द पर्टिकुलर रिसर्च. एंड वी डोंट फाइनलाइज द टॉपिक, एकदम तुरंत टॉपिक फाइनलाइज कर दिया, काम स्टार्ट करो, नहीं. गो थ्रू इट, गेन सम नॉलेज, रीड द पेपर्स, थोड़ा वी हीट अप जो बोलते हैं ना, उसको थोड़ा सा प्रिपेयर कर देते हैं कि ताकि वो अपना डोमेन चूज कर सके. Because that is more essential. ऐसा ना हो कि कोई research topic ले ले और बाद में साल दो साल के बाद they feel that कि they are struggling with it. तो ऐसा नहीं हो. So sufficient time you should take after the coursework.
go through the papers, identify your strengths and weaknesses, see whether you are going to do the analytical research or not. Qualitative कर पाएंगे कि नहीं, because once you choose the qualitative research, you will have to go for the statistical analysis and all the tools in there. Because उसके बिना होगा नहीं. And if you are not good in that quantitative analysis, then it will be a tough time. Research उठा लेने से नहीं होता. You will have to produce the substantial work जो कि peer आपका acknowledge करे आपके काम को. Because what happens now, when you start any work, when you submit any paper, जर्नल पब्लिकेशन के लिए व्हेन यू सबमिट ना, तो सबसे बड़ा जो कमेंट आता है कि देयर इज नो नोवेलिटी इन द रिसर्च एंड योर पेपर इज रिजेक्टेड. 6 महीने तक आप पेपर को लेके बैठा रहेगा एंड अल्टीमेटली दे विल सेंड यू एन ईमेल दैट योर पेपर डज नॉट मार्क आवर स्टैंडर्ड्स ऑफ द जर्नल. तो आप क्या कीजिएगा, यू हैव वेस्टेड सो मच टाइम फॉर योर रिसर्च. उसके बाद साल भर जर्नल, 6 महीना साल भर जर्नल आपको बैठा दिया एंड यू हैव नथिंग इन हैंड. एंड वंस यू हैव सबमिटेड योर पेपर फॉर एनी जर्नल, यू कैन नॉट सेंड इट फॉर अदर जर्नल अनलेस द रिजेक्शन इज हियर. एक बार रिजेक्ट हो जाने के बाद दैट डेटाबेस सब सर्कुलेट हो जाता है एंड फिर वो बड़ा मुश्किल हो जाता है उस पेपर के साथ. तो इट्स नॉट दैट कि यू हैव स्टार्टेड द रिसर्च एंड योर वर्क इज डन. इट्स नॉट लाइक बीआर का प्रोग्राम या मास्टर्स का प्रोग्राम कि यू पास द एग्जाम एंड यू गेट द डिग्री एंड योर वर्क इज डन. रिसर्च में बस एक ही एग्जाम होता है फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर में, जो रिक्वायर्ड रिक्विसाइट क्रेडिट्स है वो कर लिए. उसके बाद एक्चुअल में आपका पेशेंस का टेस्ट है. सो रिसर्च इज द टेस्ट ऑफ योर पेशेंस एंड आई टेल माय रिसर्च स्कॉलर्स दैट इट इज तपस्या एंड इट इज त्याग. सो रिसर्च इज लाइक तपस्या, एक जैसे साधु संत तपस्या करते हैं इन ऑर्डर टू गेट एनीथिंग. इट इज दैट यू ईट रिसर्च, you move with research, and you with your guide, with your peer, everything hovers around it. Tab chaake aapko research milta hai, degree milta hai, and then you become a doctorate. And being a doctorate is not easy. Aajkal aasan nahi raha aapke naam ke aage doctorate word lagana. Aur jo universities ke aajkal requirement hai ki you should have the SCI publication, you should have the ESCI, Scopus hona chahiye, itne papers honi chahiye, पेपर का जर्नल का ये इम्पैक्ट फैक्टर होना चाहिए. सो इट्स गेटिंग टफर एंड टफर एंड व्हाट वी नीड इज द क्वालिटेटिव रिसर्च विद हैविंग सफिशिएंट इनपुट दैट एड्स समथिंग टू द एग्जिस्टिंग नॉलेज सिस्टम. तो वो आप मान के चलिए, अगर आप ये सब चीज के लिए तैयार हैं देन ओनली यू मूव फॉर द रिसर्च. इट्स नॉट अ चाइल्ड्स प्ले, बिकॉज फ्रेंकली स्पीकिंग हमारे अंडर में भी बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स enrolled the and they were not able to complete the research work. Okay, so you consider it as my failure. I also say that it's a failure from my part also if a candidate is not able to complete the research work in a stipulated time. So they have been given an extension 1 year and 2 year, now they are picking up. So whoever are the new researchers, I would say that you will have to be very serious, sit with the guide, discuss with the guide. उसके बिना काम नहीं चलेगा. आप गाइड पे जब तक प्रेशर नहीं दीजिएगा ना, तो गाइड आपके लिए कुछ नहीं करेगा. गाइड के पास और भी बहुत सारे काम है, यूजी वर्क, पीजी वर्क, पीएचडी वर्क, एंड यू आर नॉट ओनली द वन सिंगल. मेरे अंडर में देर आर मोर देन 5-6, आई थिंक मोस्ट ऑफ द फैकल्टीज दोज हु आर हियर, सबके अंडर में 5-6 से ज्यादा रिसर्चर्स होंगे. ओके, एंड गिविंग टाइम टू एवरी रिसर्चर, सो यू विल हैव टू मूव अराउंड द रिसर्च. आपके गाइड के साथ मूव करना पड़ेगा. So this was the thing that I wanted to tell you before starting my presentation. Your presentation is quantitative hai, and those who are in the research, they will find it, they might be already using it. Aur jo log nahi kiye hain, if you don't understand, koi dikkat nahi hai. Once you start in your research, you will move it. So basics of statistics, it is collecting, arranging and interpreting data from samples and inferring it to the total population. As we have seen that key in the quantitative analysis, we collect the data, we interpret the data, and we take out the useful result from it. So every part, collection is a technique. Aisa nahi ki gaye aur collect karke lete hai. It's not like purchasing any commodity in the market and going. We have the certain benchmarks, we have certain rules, regulations, conditions, how to collect the data. How to arrange the data means how
how you put the data in the sequential order, and finally is how to gain the information from that data, that is the inference of data. So in any research, you go for the collection, arranging, and then useful information to get from the data. Next. So we go for a collection of data. We will see how the data is collected and what data collect, from where to collect. Ye sara cheez usme aayega. So very briefly, it is collection, analysis, and inference. Next, please. So what information to collect? Ab structure aur kya collect karna hai ki that is essential for your research. ओके ऐसा नहीं है कि यू विल गो फॉर एवरीडे डेटा कलेक्शन के लिए. आपको पूरी तैयारी के साथ डेटा कलेक्ट करने जाना है, बिकॉज कलेक्शन, डेटा कलेक्शन इज द मोस्ट टायरसम प्रोसेस इन द एंटायर रिसर्च. इफ एनीवन हु हैज डन एनी हाउसहोल्ड सर्वे, दे वुड नो कि हाउ मच टीडियस जॉब इज टू कलेक्ट द डेटा. 10 सैंपल कलेक्ट करना इज अ टीडियस जॉब. मतलब अगर 100 हाउसहोल्ड का अगर करना पड़े, यू मे टेक एटलीस्ट 6 मंथ्स टू कलेक्ट दिस डेटा. ठीक है, एंड हाउ टू कलेक्ट, इट्स नॉट मीन्स हाउ टू फ्रेम द क्वेश्चनेयर, व्हाट शुड बी द स्केल दैट यू अडॉप्ट, फ्रॉम वेयर टू कलेक्ट, कहाँ से कलेक्ट करना है, एंड हाउ मेनी डेटा टू कलेक्ट, व्हाट इज द सैंपल साइज, दीज ऑल थिंग्स आर इम्पोर्टेंट. नेक्स्ट प्लीज. सो व्हाट इंफॉर्मेशन टू कलेक्ट, दिस विल एक्सक्लूसिवली डिपेंड अपॉन योर एम्स एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ द रिसर्च. ओके, सो वॉट इंफॉर्मेशन टू कलेक्ट, ये पूरा गाइड करेगा आपका एम्स एंड ऑब्जेक्टिव. सो वी से दैट व्हेनेवर यू फ्रेम योर सिनॉप्सिस एंड व्हेनेवर यू राइट योर एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, इट इज वेरी एसेंशियल टू बी वेरी कंसाइज, एंड यू शुड बी वेरी मीन्स यू शुड नो कि हमको क्या रिसर्च करना है, एंड वॉट इज योर एम, वॉट इज योर एम, एंड वॉट इज योर फाइनल डिलीवरेबल्स. मतलब आप जो रिसर्च कीजिएगा तो आपको अल्टीमेटली क्या चीज पाना है, दैट यू शुड नो इन बिफोर हैंड, बिफोर स्टार्टिंग द रिजल्ट. क्योंकि बहुत बार होता है कि वी स्टार्ट द रिसर्च एंड वी डोंट नो हमको क्या चीज चाहिए, अल्टीमेटली व्हाट वी आर डूइंग, फाइनल एंड रिजल्ट क्या आएगा. व्हेन यू राइट अ सिनॉप्सिस, यू शुड बी वेरी स्पेसिफिक अबाउट योर एम्स, ऑब्जेक्टिव्स, व्हाट आर योर लिमिटेशंस, एंड व्हाट इज योर फाइनल आउटकम. अगर हमको पता ही नहीं रहेगा हमको क्या करना है, तो जाके हम लोग को कोई फायदा नहीं होने वाला है. डेटा क्या कलेक्ट करें, क्या एनालिसिस करें, यू डोंट नो. ओके, नेक्स्ट प्लीज. सो सम बेसिक स्टैटिस्टिक्स जो यहां पे हम लोग थोड़ा घुस रहे हैं स्टैटिस्टिक्स. सो द बेसिक स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं, दैट इज द मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी. यहाँ पे आएंगे क्लास 7-8 के बच्चे भी आज लोग सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ते हैं, मीडियन हो, और रिसर्च में भी वही पढ़ेंगे, मीन मीडियन मोड पढ़ेंगे. बट यहाँ पे हम लोग अभी समझेंगे व्हाट इज मीन, व्हाट इज मीडियन, व्हाट इज मोड. ओके, बच्चा में नहीं समझ आता था, मीन समझते थे, सबका जोड़ के डिवाइड कर देते हैं. बट यहाँ पे वी विल सी एडवांटेजेस ऑफ मीन, मीडियन एंड मोड, एंड ऑल्सो टू इम्पोर्टेंट थिंग्स, दैट इज मेजर ऑफ डिस्पर्सन, वेरियंस और स्टैंडर्ड डेविएशन. ये दो कॉन्सेप्ट बहुत एसेंशियल है व्हेन यू आर गोइंग फॉर द क्वांटिटेटिव रिसर्च. सुने तो बहुत है स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, व्हाट इज स्टैंडर्ड डेविएशन 1, व्हाट इज स्टैंडर्ड डेविएशन 2, व्हाट इज स्टैंडर्ड डेविएशन 3, सो कैसे कैलकुलेट करते हैं, व्हाट इज जेड, प्रोबेबिलिटी से इसको कैसे रिलेट करती है, सारा चीज अगर आप नहीं समझ रहे हैं तो फिर डेटा के साथ यू कैन नॉट प्ले विथ. ओके, फर्स्ट वाला पार्ट जो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है, वी नो इट, मीन निकालना आता है, मीडियन निकालना आता है, मोड निकालना आता है. वी विल सी वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन, व्हाट आर द यूजेस ऑफ द स्टैंडर्ड डेविएशन, और स्टैंडर्ड डेविएशन का हम लोग कहां इस्तेमाल कैसे करते हैं. नेक्स्ट प्लीज. डेटा वी ऑल नो, दो तरह के डेटा है हमारे पास, वन इज द प्राइमरी डेटा एंड अदर इज द सेकेंडरी डेटा. प्राइमरी डेटा इज योर ओन डेटा दैट यू हैव कलेक्टेड, यू आर द ऑथर ऑफ दैट डेटा. ओके, no one can use your primary data without your permission or without citing to, that is the advantage of primary data. Aur jo bhi hum data collect kare, that you should publish it. If you have put your effort in something, you should publish it. ab
सिर्फ डेटा क्या हम लोग पब्लिश कर सकते हैं क्या? We will see this also. Can we collect? So, क्या डेटा हुआ? What could be a simplest data? Simplest data is, if you are a teacher, you can find out in a class of 40 students, how many students are present. I'm giving you just simplest example. हर एक दिन 40 के 40 बच्चे तो नहीं आते हैं, किसी दिन एक एब्सेंट है, किसी दिन दो एब्सेंट है, किसी दिन तीन. तो यू कलेक्ट द डेटा फॉर ए मंथ इन योर पर्टिकुलर सब्जेक्ट एंड देन यू डू इन ए पर्टिकुलर सब्जेक्ट. सपोज आई से हिस्ट्री ऑफ आर्किटेक्चर, आई एम ए टीचर ऑफ हिस्ट्री ऑफ आर्किटेक्चर. इन ए क्लास ऑफ 40 आई कलेक्ट द डेटा ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स, दोज हु आर प्रेजेंट एंड एब्सेंट. एंड एट द एंड ऑफ द मंथ आई पब्लिश द रिजल्ट दैट आउट ऑफ ऑल दिस क्लासेस 35, yeah, I would say that 35 students are present on an average. 35 students are present in history of architecture and 5 students are absent. So we can find out the percentage. ठीक है, ये 10, 5, 2, 9, 10, 12, 12.5% students. So we can say that in history of architecture in a month, 12.5 students are absent. अगर कोई दूसरा teacher, कोई structure का teacher अगर वही present करता है, तो we say that कि स्ट्रक्चर के क्लास में 20% स्टूडेंट्स आर एब्सेंट. एंड इफ वी से डिजाइन क्लास, एंड इफ वी से दैट डिजाइन के क्लास में 25% स्टूडेंट्स एब्सेंट है. दिस वाज द डेटा कलेक्शन. हमने तीन सब्जेक्ट का डेटा कलेक्ट किया है और डेटा है कि परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स प्रेजेंट इन द क्लास इन थ्री सब्जेक्ट्स. दैट वाज डेटा इन्फेरेंस कर सकते हैं. Students are more absent in design class. I'm giving just example. This has nothing to do with the reality. So students are more absent in design class and students are more present in the history class out of the three classes. Agar aap isko document karte hain, aap apne institute ke naam se aur publish karte hain, other institution mein koi agar is tarah ka data collect kare, aaj hum NIT Patna mein ye data collect kiye hain, kal AKTU mein yahi subject mein data collect karta hai, and if they say that the students' attention is better than in AKTU, we can infer. Okay. So once you are publishing data, you are making this data available for other users to use it. So is that ki data collection and data publication is so important. Jaise hi kisi log ne apne data istemal karte hain, they will see this particular data was collected at NIT. Now, popular data was collected at AKTU. You are using this data and you are finding out the same thing whether that is happening in the institute or not. Data to koi journal publish karega nahi. Okay, so where to publish the data? Aap research gate pe jaiye. Okay, research gate is an academic ka site hai. Koi paisa nahi lagta usme. Entry ka profile bana liye, institutional profile. उसमें यू कैन पब्लिश योर डेटा. ओके, यू कैन पब्लिश योर डेटा, यू कैन पब्लिश पेपर, यू कैन पब्लिश योर प्रीप्रिंट. उसमें सारा चीज है, उसमें कोई पैसा नहीं लगेगा आपको. इट इज विजिबल फॉर ऑल और उसमें रिस्ट्रिक्शंस है. अगर आप पब्लिक करना चाहते हैं अपने डेटा को, यू कैन मेक इट पब्लिक. अगर सिक्योर करना चाहते हैं, फ्रॉम अ नीड्स योर परमिशन, यू कैन गिव द परमिशन ऑल्सो. ओके, सो देर आर प्लेटफॉर्म अवेलेबल. ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा जर्नल में ही डेटा पब्लिश करना है या जर्नल में ही पब्लिश करना है. यू कैन पब्लिश, उस लिखा हुआ रहता है वेदर दिस आर्टिकल इज पीयर रिव्यूड, तो आप उसमें डालिए दिस आर्टिकल इज नॉट पीयर रिव्यूड. पीयर रिव्यू क्या हुआ? पीयर का मतलब होता है वैसे लोग जो एक ही क्षेत्र में काम कर रहे हैं. सपोज आई एम वर्किंग इन थर्मल कम्फर्ट, सो ऑल दोज पीपल हु आर वर्किंग इन थर्मल कम्फर्ट आर नोन एज पीयर्स. सो इफ आई राइट एनी पेपर, आई सबमिट इट टू द पीयर्स, दे एग्जामिन माई पेपर एंड दे से दैट कि दिस पेपर हैज सम नोवेलिटी इन इट, कुछ नयापन है, कुछ नया खोजा गया है, एंड इट शुड बी पब्लिश्ड. तो वो पब्लिकेशन में चला जाता है, कॉल्ड एज पीयर रिव्यूड. व्हेन आई सबमिट अ पेपर इन द प्रीप्रिंट मोड व्हिच इज नॉट पीयर रिव्यूड, वी विल राइट दैट दिस पेपर इज नॉट पीयर रिव्यूड. एंड तो सही है, कलेक्शन पार्ट तो सही है, एनालिसिस पार्ट और ये सब वालों को, बट स्टिल कैन बी डेटा कैन बी यूज्ड इन दैट. सो दैट इज द प्राइमरी सोर्सेस ऑफ डेटा. अगर मेरे डेटा को किसी यूज कर रहा है तो उसके लिए मेरा प्राइमरी था, उसके लिए सारे सोर्सेस होता है. एवरीथिंग यू कैन नॉट कलेक्ट, यू हैव टू रिलाय ऑन सम अदर डेटा. ओके,
जो सेंसस डेटा पब्लिश कर रही है हमको कुछ टूल्स के बारे में कुछ पता नहीं है बट आई ओनली नो टू काउंट द नंबर ऑफ पीपल ओके आई नो ओनली काउंटिंग सो व्हाट आई डू आई वांट टू नो कि हाउ मेनी पीपल आर यूजिंग bicycle on a particular road from morning 6 a.m. to evening 6 a.m. Okay, I know counting. Sirf counting pata hai. I go at 6 a.m. on the particular street and I use tally to mark the number of bicycle. 6 baje se leke 7 baje tak kitna bicycle guzra. I know only counting. Kitna bicycle is road ko cross kiya. So what I do? I tabulate data 6 to 7 a.m. And jitna bhi cycle jate raha, 100 cycle aaya, will mark 100. From 7 to 8, so hourly data we can collect it. ठीक है? तो हमारे पास क्या हो गया? We have a data of bicycle, movement of bicycle on a particular road, on a particular date, from 6 a.m. to 6 p.m. आप उस data को tabulate कीजिए, Excel sheet में और बताइए 6 से 7 बजे तक इतना cycle गया, 7 से 8 बजे तक इतना cycle गया, तो ये आपके पास एक data आ गया. अब क्या हो गया? आपके पास अब data आ गया है. तो व्हाट इन्फरेंस यू कैन गेट कि किस आवर में बाइसिकल का मूवमेंट सबसे ज्यादा हुआ दैट यू कैन फाइंड आउट कि बाइसिकल का मूवमेंट किस आवर में गया मान लीजिए 9 से 10 बजे तक द मैक्सिमम नंबर ऑफ बाइसिकल सुबह में गया और शाम को 4 से 5 बजे तक सो दीज आर द पीक्स मॉर्निंग पीक ये है इवनिंग पीक ये है तो उससे हमको क्या क्या पता चल रहा है कि इस पीक में पीपुल आर यूजिंग द बाइसिकल जो कि ज्यादा मूवमेंट है देन यू व्हाट यू डू आज का डेट लिख के आप अपना नाम डाल के उस पर्टिकुलर रोड का वो डेटा करके आप रिसर्च गेट पे डाल दीजिए वंस यू हैव पब्लिश दैट डेटा रिसर्च गेट पे आपका डेटा रहेगा एवरीवन कैन सी दिस डेटा तो आज के डेट में 22 फरवरी 2023 को पर्टिकुलर रोड हम ले लें अशोक राजपथ पे दिन भर का बाइसिकल का मूवमेंट डेटा हमारे पास आ गया है दैट इज एन एसेट आज से 5 साल बाद कोई रिसर्चर अगर करना चाहे कि 2023 में बाइसिकल मूवमेंट ऑन अशोक राजपथ क्या था दे कैन रेफर योर डेटा दे कैन साइट यू दिस पर्टिकुलर रिसर्चर हैज डन द बाइसिकल मूवमेंट स्टडी 5 years ago और 5 साल के बाद 2028 में कोई अगर सेम स्टडी करता है तो दे कैन सी द टेम्पोरल वेरियंस ऑफ टेम्पोरल वेरिएशन ऑफ यूसेज ऑफ बाइसिकल ऑन अशोक राजपथ इन 5 year टाइम आप एक अच्छा सा पेपर लिख सकते हैं तो व्हाट वी डिड नथिंग वी जस्ट काउंटेड द बाइसिकल इसमें कौन सा टेक्निक इस्तेमाल किए कोई टेक्निक इस्तेमाल नहीं किए ओनली टेक्निक इस्तेमाल किए कि वी नो द प्रोसेस ऑफ काउंटिंग क्या किए अपने डेटा को पब्लिश कर दिए अगर डेटा को हम डायरी में ही लिख के छोड़ देते अलमारी में बंद करके दैट इज यूजलेस ऑल द डेटा दैट यू कलेक्ट एंड कीप इट विथ यू आर यूजलेस ऑफ नो यूज ओके तो मेक इट ए हैबिट कि वॉट एवर डेटा यू कलेक्ट वेदर यू आर पुटिंग इट इन पेपर और नॉट यू पुट इट ऑन रिसर्च किट वो आपका प्रॉपर्टी है नो वन कैन क्लेम इट वंस यू हैव पब्लिश दैट डेटा नो वन कैन क्लेम इट अगर कोई अगर पब्लिश करता है विदाउट साइटेशन ओके तो आजकल जो आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है बहुत सारे नियम कानून अवेलेबल हैं लॉज अवेलेबल हैं जो कि आपके डेटा को प्रोटेक्ट करते हैं ओके यू कैन फाइट अ केस So, वो समय हम नहीं जाएंगे बट वट वी वॉन्ट टू सी से इज दैट कि कलेक्शन ऑफ डेटा इज इम्पॉर्टेंट क्या डेटा कलेक्ट कर रहे हैं दैट ऑल डिपेंड्स अपॉन योर रिसर्च वर्क ओके सो प्राइमरी डेटा इज योर डेटा सेकेंडरी डेटा इज समवन एल्स डेटा आपका डेटा यूजिंग बाय समवन एल्स बिकम्स ए सेकेंडरी डेटा सो वी हैव सीन थ्री थिंग्स व्हाट आर द प्राइमरी डेटा व्हाट आर द सेकेंडरी डेटा एंड व्हाई डेटा कलेक्शन इज इम्पॉर्टेंट ओके नेक्स्ट प्लीज सो हम लोग सर्वे करते हैं जनरली आर्किटेक्चर और प्लानर लोग ना सर्वे पे ज्यादा विश्वास करते हैं वी गो फॉर अ सर्वे वेदर इट कुड बी द हाउसहोल्ड सर्वे वेदर इट कुड बी ट्रैफिक एंड ट्रांसपोर्टेशन सर्वे वेदर इट कुड बी द पैसेंजर पीसीयू सर्वे और वेदर इट कुड बी एनी टाइप ऑफ सर्वे हम लोग साइंटिफिक जो कोर साइंसेस हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या इंजीनियरिंग जहाँ पे वी गो फॉर अ मोर
साइंटिफिक बेस्ड रिसर्च, तो हमारा आर्किटेक्चर प्लानिंग में इट्स मोर अ सर्वे बेस्ड रिसर्च। ओके, तो सर्वे जैसे कि सर्वे करने जाते हैं अभी हमारे सर सुबह वाले जो प्रेजेंटेशन थे, व्हाट ही टोल्ड के अबाउट सर्वे में सैंपल कितना होना चाहिए, व्हाट टाइप्स ऑफ एरर जो आ जाते हैं, वी हैव सीन ऑल दैट। तो सर्वे में हमारा अगर देखें तो एक तो फिजिकल सर्वे हो गया जो वर्नाकुलर आर्किटेक्चर पे जो रिसर्च करते हैं, या फिर आपके हेरिटेज पे, कंजर्वेशन पे, टूरिज्म पे करते हैं रिसर्च, देखो फॉर द रिकॉग्नाइजेंस सर्वे, जो कि हम लोग देखते हैं कैसा फीचर से, या जो अर्बन डिजाइन में सर्वे करते हैं, यू गो एंड सी द क्वालिटीज ऑफ बिल्डिंग, जैसे हवेलीज ऑफ राजस्थान का जो उस पर रिसर्च करते हैं, दे गो एंड सी द फीचर्स ऑफ इट, दे डॉक्यूमेंट द फीचर्स, दे ट्राई टू रिलेट विद with the different stages of transformation of these features. So, वो एक reconnaissance survey हो जाते हैं। और most of the research in architecture is based on questionnaire survey. Questionnaire survey में एक हमारा questions होते हैं, और questions होके we go to the जहाँ पे हमको survey करना है with our questionnaire, and we have an interaction with one-to-one interaction, and that is the best method. उसमें you have the feel of your research. और जो परेशानी आपको आएगा क्वेश्चनेयर सर्वे में, जो लोग भी क्वेश्चनेयर सर्वे किए हैं, दे मे फील इट कि कितना परेशानी होता है, कितना टाइम लगता है, हाउ डू द पीपल रिस्पॉन्ड टू योर क्वेश्चनेयर सर्वे, कोई वेलकम करता है, कोई चाय भी पिलाता है घर में बैठा के, तो कोई बता देता है हमारे पास टाइम नहीं है, दरवाजा बंद कर लेता है, या फिर वी आर नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड इन योर सर्वे वर्क, हमारा समय बर्बाद क्यों कर रहे हैं, आप अपना जाके काम कीजिए। तो ये सब परेशानी आपको आएगा, बट बीइंग ए रिसर्चर आपको पेशेंस रखना है, आपको जो सैंपल दिया हुआ है कि 1200 में से आपको 120 या 100 घर का हाउसहोल्ड सर्वे करना है, तो यू नीड टू डू 100 घर का सैंपल सर्वे, वो करना पड़ेगा आपको। डेटा मैनिपुलेशन इज नॉट एट ऑल अलाउड, अगर आप डेटा मैनिपुलेशन करते हैं इट विल हैम्पर योर रिजल्ट। ओके, तो आपको हाउसहोल्ड सर्वे 100 सैंपल का करना है, तो यू टेक टाइम, 6 महीना लगे, साल भर लगे, 2 साल लगे, यू विल हैव टू डू 100 सैंपल सर्वे। ओके, सो यू विल हैव टू बी ट्रूथफुल विथ योर सेल्फ, और जो आपने क्वेश्चंस बनाए हैं, दैट अगेन आई वुड से दैट दैट विल डिपेंड अपॉन योर एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। ओके, और ऑनलाइन सर्वे भी करते हैं, हमारे पास भी डेली 5-6 को वो गूगल फॉर्म्स आता है, कभी मन हुआ भरे, बट मोस्ट ऑफ द टाइम आई डोंट फील एंड मोस्ट ऑफ द टाइम डोंट फील। अब रिसर्च कर रहे हैं आप, रिसर्च कर रहे हैं आप, हमको गूगल फॉर्म दे रहे हैं, मेरा मन होगा तो भरेंगे, नहीं मन होगा तो नहीं भरेंगे। सो बहुत सक्सेसफुल नहीं है गूगल फॉर्म, टेलीफोनिक सर्वे आप फोन कीजिए, तो बोलते हैं हमारे पास टाइम नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, बाय पोस्ट तो रिस्पॉन्ड ही नहीं करेगा। ईमेल में भी बहुत सारा सर्वेस पड़ा हुआ रहता है, इट ऑल मन होगा तो करेंगे, नहीं होगा तो करेंगे। द ओनली थिंग दैट वर्क इज द क्वेश्चनेयर सर्वे, यू मूव योरसेल्फ और यू हैव अ टीम ऑफ पीपल हु आर ट्रेन्ड टू डू द क्वेश्चनेयर सर्वे, सो दैट इज द मोस्ट इफेक्टिव मेथड ऑफ डूइंग द क्वेश्चनेयर सर्वे। नेक्स्ट प्लीज। सो नाउ कमिंग टू द एनालिटिकल रिसर्च, जो मंडल सर ने अभी मॉर्निंग वाले सेशंस में बताए थे, एनालिटिकल एंड क्वांटिटेटिव रिसर्च हम करते हैं, कि देयर वी नीड द डेटा, और वहाँ पर डेटा के साथ यू विल हैव टू फॉर्म योर ओन प्राइमरी डेटा। ओके, सम ऑफ द थिंग्स एनालिटिकल रिसर्च में, दीज आर अ फ्यू अमॉन्ग मेनी, ऐसा नहीं बोलते हैं दिस इज एग्जॉस्टिव। तो थर्मल कम्फर्ट पे कुछ लोग काम करते हैं, कुछ लोग इल्यूमिनेशन पे काम करते हैं, सो वी आर बिल्ट एनवायरनमेंट है, आर्किटेक्चर प्लानिंग सारे बिल्ट एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, तो दीज आर द थर्मल कंफर्ट, मैकेनिकल वाले भी काम करते हैं थर्मल कंफर्ट पे, आर्किटेक्चर वाले भी करते हैं, प्लानिंग वाले भी करते हैं, हाउसिंग वाले करते हैं, सो उस पर काम होता है, इल्यूमिनेशन पे काम होता है, यू टॉक अबाउट द इल्यूमिनेशन लेवल विद इन द स्कूल बिल्डिंग और द ऑफिस बिल्डिंग, यू टॉक अबाउट नेचुरल सनलिट इल्यूमिनेशन या फिर आर्टिफिशियल लाइटिंग, नॉइस पॉल्यूशन पे कुछ लोग काम करते हैं, अबाउट द डेसिबल, दे टॉक अबाउट द डीबीए और उस तरह का, सो दीज आर मेनी मीन्स एनालिटिकल रिसर्च में हर एक डोमेन में रिसर्च कर सकते हैं, जहाँ पे भी बिल्ट एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्शन होता है, यू कैन गो फॉर द रिसर्च। ओके, वन ऑफ माई कैंडिडेट इज डूइंग रिसर्च इन थर्मल कम्फर्ट एंड सी हैज कम्प्लीटेड हर कोर्स वर्क, एंड वट मेथडोलॉजी दैट वी हैव अडॉप्टेड, आई थिंक she can come, Snehal can join me and she can say and talk about what her research is, and
और ये बताएगी कि व्हाट सी इज डूइंग. स्नेहल, वुड यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ? यस सर. गुड इवनिंग एवरीवन. मायसेल्फ स्नेहल अंशु. आई एम ए पीएचडी स्कॉलर. आई एम वर्किंग ऑन थर्मल कंफर्ट अंडर द गाइडेंस ऑफ प्रोफेसर विजय कुमार दास सर. एज आई एम वर्किंग ऑन थर्मल कंफर्ट, आई हैव टू टेक डेटा 3 times daily actually on meteorological data. I am focusing on college students age varying between 18 to 25 and 25 year. So different thermal comfort indices like heat index, temperature humidity index, tropical summer index, PET value, SET value and PMB, many more indices for the thermal comfort, and many factors which affect the thermal comfort like ambient temperature, solar radiation, wind velocity, glow value and the humidity. So I am taking these factors for my analysis. So different kind of instruments what I am using for my analysis, I want to show all the. First of all, this is a hygrometer. Through this instrument, it measures actually dry bulb temperature and wet bulb temperature, so that we can calculate the relative humidity through the psychrometric chart. And this is the globe thermometer. It measures the mean radiant temperature. It shows the combined effect of ambient temperature, air velocity, and the solar radiation. I am using this tool for the meteorological data. And one more thing I want to show. This is a laser device for the surface temperature, measuring surface temperature. Through this device, we can measure all kind of material surface temperature. Like if we focus on tabletop, then we will get the tabletop surface temperature. And if we focus on some different material, then it will show the that material temperature. For my analysis, what I am doing, I used to take data of students in sunshine and in shade area. Even I used to take the data of glow value, what they are wearing in that time, in that temperature, what their experience, like they are feeling comfortable in that temperature, or they are willing to shift in shade area. Many more data, like I am working on that right now. But maybe after 1 year daily data, maybe I will able to analyze the adaptation level of students, like how they are feeling in different temperature, and how much they can adopt. Like different region people have different kind of adaptation. If we talk about the South India, then the adaptation level is different. And if we talk about us, like in Bihar, the adaptation level is different. So through these data, I will try to analyze the adaptation level of students. Also talk about that paper, what you are writing now about the various temperature. Yeah, I am writing a paper right now for the CT ranking through the heat index analysis. For the CT ranking, I am taking the ambient temperature and relative humidity data. And through these data, I am calculating the heat index. And through heat index, like I will able to know the perceived temperature of any city people. Analysis, I have taken the waist temperature different for different location. Like if we talk about the Bihar, for the composite climate, the waist temperature will be different, like 23 degrees Celsius or 22 degrees Celsius. But if we talk about the South India, the waist temperature will be different, like maybe it will vary from 25 to 27 degrees Celsius. So for this paper, yes, for the cold climate, the temperature will be vary. Maybe it will be the 18 degrees Celsius to 22 degrees Celsius. So waist temperature will be vary every time. And through these data, I will
I got the data like which city is more comfortable than through the city ranking I will show the comfortable temperature of the city, like which city is more comfortable and which city is less comfortable. And I have taken cities from the different climatic zone, like through NBC India has divided in 5 climatic zones. So I have taken 2 cities from the each climate, and so that I will do the ranking of the city. Okay. Thank you, sir, giving me the opportunity. So thank you, Snehal, a hard working student or consistency hai iske kaam mein. And so what I would like to highlight na, ki whenever you do the quantitative research, you need to collect data every day. Ab jaise ye kaam kar rahi hai thermal comfort pe, to thermal comfort ka alag alag season mein na hamara body bahut adaptive hota hai. It takes time to adapt. To thermal comfort Patna ka alag hoga, Hyderabad ka alag hoga, Lucknow ka alag hoga, Kolkata ka alag hoga. तो हम अगर आज के डेट में पटना से अगर कलकत्ता जाते हैं तो वी आर नॉट एबल टू अडैप्ट वेरी सून, पसीना तुरंत चलने लगेगा. बट द पीपल इन कलकत्ता दे आर अडैप्टेड टू दैट टेम्परेचर, हाई ह्यूमिडिटी टेम्परेचर में वहाँ पे लोग अडैप्ट कर चुके हैं. सो इट टेक्स सम टाइम टू अडैप्ट. तो थर्मल कम्फर्ट का बहुत ज़्यादा वेरिएशन है. तो एवरी लोकेशन हैज ए यूनिक थर्मल कम्फर्ट इन विच पीपल आर अडैप्टेड टू इट. तो यहाँ पर हमें डेटा बहुत ज़्यादा कलेक्ट करना पड़ेगा, अलग अलग सीजन्स के डेटा लेने पड़ेंगे. उसके बाद क्लाइमेट चेंज एक अलग फैक्टर है कि एक दो डिग्री सेल्सियस अगर बढ़ जाता है तो वो अलग सीजन है. तो अगर पटना का डेटा अगर हम लोग कलेक्ट करते हैं तो दैट विल बी एन इम्पॉर्टेंट एसेट फॉर द पटना. अगर पटना पे रिसर्च होता है तो व्हाट आई वुड सजेस्ट दैट ना कि आप अपने लोकल लेवल पे रिसर्च कीजिए. ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च आप अपने लोकल लेवल पे कीजिए. लोकल एरिया एंड लोकल पीपल, लोकल आर्किटेक्चर, लोकल हेरिटेज, वर्नाकुलर, दे रिक्वायर्स मोर ऑफ रिसर्च वर्क देन टेकिंग अ रिसर्च वर्क फॉरन नेचर का रिसर्च वर्क. हम लोग अपने जगह का रिसर्च नहीं करेंगे तो कहाँ का रिसर्च करेंगे. और दूसरा चीज, माई सजेशन इज दैट वेन एवर यू साइट द ना, इट्स हम लोग का टेंडेंसी रहता है कि वी ऑलवेज साइट द पीपल हु आर फ्रॉम फॉरन कंट्रीज, वी डोंट साइट आवर ओन पीपल. हमारे लोग जो उस क्षेत्र में काम किए हैं, यू साइट दोज पीपल ऑल्सो नो. ठीक है, आई एम नॉट सेइंग कि आप फॉरन लोगों को साइट नहीं कीजिए. यू साइट ऑल दोज पीपल हु हैव वर्क. अभी हम लोग एक पेपर कर रहे थे अरुणाचल प्रदेश का टूरिज्म पे, मास्टर्स का वो बच्चा था, वी हैड रिटन अ पेपर एंड वी हैड एक्सप्लोर्ड ऑल द पेपर्स. अरुणाचल प्रदेश का जितना पेपर्स था टूरिज्म का, वी एक्सप्लोर्ड ऑल द पेपर्स. पुराने पेपर्स उसमें साइटेशन सही नहीं, एक दो साइटेशन मुश्किल से. सो आई टोल्ड माई मास्टर स्टूडेंट कि प्लीज साइट ऑल दोज पीपल दोज हु हैव डन वर्क ऑन दैट. पर हम लोग अपने लोगों को साइट नहीं करेंगे तो उनका साइटेशंस कहाँ बढ़ेगा. एंड टुडे द ग्रोथ डिपेंड्स ऑल अपॉन योर साइटेशंस, कितना साइटेशंस है, कितना पब्लिकेशंस. हमारा पब्लिकेशंस बहुत है बट साइटेशंस जीरो है, बिकॉज वी डोंट साइट आवर पीपल. वी हैव अ टेंडेंसी टू साइट अदर्स. एल्जेवियर में जो पब्लिश है, जो टेलर फ्रांसिस में है, जो स्प्रिंजर में है, वो सारे चीज हम लोग साइट करते हैं. हमारा पेपर बहुत कम है उन लोगों पे. व्हाई डोंट यू साइट जो कि हमारे यूजीसी जर्नल्स हैं, व्हाई डोंट वी साइट दोस जर्नल्स. If merit है, उस पेपर में अगर मेरिट है तो यू शुड साइट. आप साइट नहीं कीजिएगा तो आपके पेपर को भी कोई साइट नहीं करेगा. चाइनीज 10 पेपर 100 पेपर चाइनीज का हम लोग साइट कर देते हैं बट नॉट आवर पेपर. सो ये सब चीजें मायने रखते हैं ना कि when you are a researcher, you explore your papers. आपके जो रिसर्चर ने क्या लिखे हैं, ऐसा नहीं कि क्वांटिटी ये बढ़िया काम नहीं किया हुआ और फॉरन में ही बढ़िया काम होता है. काम में से अच्छे चीज को आप एक्सट्रैक्ट कीजिए, उसको साइट कर सकते हैं हम लोग. ओके, तो थैंक यू स्नेहल फॉर गिविंग कि क्या काम हम लोग करा रहे हैं. एंड गाइड के साथ काम करने में तो मतलब एक लिंक मिल जाता है किसी को भी काम करने का. सो नेक्स्ट प्लीज. जो लोग ये ग्राफ समझ रहे हैं, दोज हु आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस, 50% रिसर्च समझ में आता है उनको. जो लोग इसको नहीं समझ पा रहे हैं, दिस इज द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, बेल कर्व भी बोलते हैं. जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं तो दे नीड टू गो थ्रू इट, बिकॉज यहीं से स्टार्ट होता है. जितना भी स्टैटिस्टिकल टूल्स है ना, यहीं से स्टार्ट होता है. यहीं पे हाइपोथेसिस बिल्ड करते हैं, यहीं पे रिजेक्शन कहाँ रिजेक्ट करना है, कहाँ एक्सेप्ट करना है, सारा चीज इसी पे है. जेड वैल्यू, टी स्कोर, स्टूडेंट टी टेस्ट, सारा चीज यहीं से स्टार्ट होता है. तो
We will see. ये जो normal distribution curve है अभी हम ला दिए हैं, but we will see this. What does it mean? कहाँ इस्तेमाल करते हैं? Normal distribution क्या होता है? जब data की बात करेंगे ना कि how your data is, जब आप compile करेंगे तो जब data analysis करेंगे कि how your data is distributed. जैसे Likert scale पे हम लोग काम करते हैं कि we take the preference of the people. Simple सी बात, अगर हम आप कितने सेटिस्फाइड हैं अपने हाउस से, आप अपने घर से कितने सेटिस्फाइड हैं, लाइकर स्केल 5 वाला लाइकर स्केल लेते हैं तो 5 में बहुत सेटिस्फाइड है, फिर सेटिस्फाइड है, इट्स या ओके, न्यूट्रल, नॉट सेटिस्फाइड या हाईली डिससेटिस्फाइड, तो लाइकर स्केल ऐसे ही करते हैं. ओके, तो किसी रेसिडेंशियल सोसाइटी में गए एंड वी गो यूज द लाइकर स्केल एंड अप्लाई किए, तो यू विल गेट मिक्स रिस्पॉन्स, अलग तरह के रिस्पॉन्स आएंगे. जो अच्छा सोसाइटी है, लोग अच्छे रहेंगे ही उसमें, तो इस तरह का नोट करते हैं. और जब एनालिसिस करते हैं हाउ योर डेटा इज डिस्ट्रीब्यूटेड, तो अगर नॉर्मल स्केल पे है तो वो उसमें आ जाएगा. अभी इसको छोड़ते हैं, वी विल डिस्कस नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, व्हाट डज दिस 34% मीन, व्हाट डज वन स्टैंडर्ड डेविएशन मीन, दो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, तीन स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, दैट वी विल सी अ बिट लेटर. नेक्स्ट प्लीज. आई वॉज टॉकिंग अबाउट, लेट अस सी नाउ वी गो बाय एग्जाम्पल्स. थ्योरी तो हो गया है, वी विल सी डायरेक्टली, वी विल गो बाय एग्जाम्पल्स. एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, रिसर्च ऑब्जेक्टिव है. हमको एक छोटा सा टाउन है मियाओ, दैट इज इन चांगलांग डिस्ट्रिक्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश. इट्स अ स्मॉल टाउन, 5000 का पॉपुलेशन है, 5689. सो 5000 का पॉपुलेशन, ये स्मॉल टाउन है. और इसमें एक ऑब्जेक्टिव जो हम लोग रिसर्च ऑब्जेक्टिव बनाए हुए हैं, ट्रैवल टाइम एनालिसिस फॉर कम्यूटर इन ए स्मॉल टाउन ऑफ मियाओ. तो हमको जो लोग कम्यूटर है ना, जो लोग ट्रैवल करते हैं, उनको एवरेज ट्रैवल टाइम कितना लगता है. छोटा टाउन है, 5 किलोमीटर, 5000 का टाउन है, मुश्किल से 1 किलोमीटर लंबा टाउन होगा. तो वी ट्राई टू, वी हैव जस्ट टेकन इट एन एग्जांपल टू फाइंड आउट. बड़े शहर लेंगे, बैंगलोर ले लेंगे या मुंबई ले लेंगे, अगर उसमें ट्रैवल टाइम एनालिसिस करें तो दिल्ली का मेट्रो के आने से थोड़ा घटा है, 40-45 मिनट एवरेज टाइम लग ही जाता है कहीं पार्ट, कहीं से कहीं जाने में. बैंगलोर हैज इवन मोर. तो सिटी का रैंकिंग अगर देखें तो ट्रैवल टाइम इज एन इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया टू रैंक द सिटीज. हम लोग बोलते हैं ना लिवेबल सिटीज में, तो वी ट्राई टू फाइंड आउट व्हाट इज द ट्रैवल टाइम फॉर अ स्मॉल टाउन. तो हम लोग एक सर्वे के लिए गए, लोगों से पूछे. नेक्स्ट प्लीज. एंड वी टैबुलेट दिस डेटा. सो उसके पहले कितने लोगों को सर्वे करेंगे, सब लोगों को तो पूछ नहीं पाएंगे. तो वहीं पर सैंपल साइज एक आता है कि छोटा एक शहर है 5000 पॉपुलेशन का, तो हम लोग ना एक नंबर ऑफ हाउसहोल्ड निकाल लिए. तो हाउ टू फाइंड आउट द नंबर ऑफ हाउसहोल्ड, टोटल पॉपुलेशन डिवाइडेड बाय एवरेज फैमिली साइज. तो टोटल पॉपुलेशन इज 5689 एंड फैमिली साइज 5.11 है. ये डेटा हमको थ्रू सोर्सेस मिला, थ्रू सेंसस ऑफ इंडिया हम लोग खोजे तो पता चला कि अरुणाचल प्रदेश का एवरेज फैमिली साइज इज 5.11. सो वी गॉट the number of household. So number of household जो कि tentatively आया, that is around 1113. अब हमारे पास 1113 household है, सबके घर में तो जाके हम लोग एक छोटा सा काम के लिए तो survey कर नहीं सकते हैं कि to know the average travel time. तो हम लोग क्या किए हैं कि we want to find the sample size. Sample size निकालने के लिए बहुत सारे tools available हैं. Generally बोलते हैं 10%, but अगर और more precisely जाना है तो we can go for the प्रेसिजन लेवल डालना पड़ता है. वी हैव ऑनलाइन कैलकुलेटर अवेलेबल, आप सैंपल साइज के अगर एंटर कीजिएगा तो देर आर लॉट ऑफ कैलकुलेटर्स अवेलेबल जो कि आपके सारा पैरामीटर्स को ले लेंगे एंड दे विल फाइंड आउट द सैंपल साइज. सो वी यूज्ड अ कैलकुलेटर जिसमें प्रेसिजन लेवल 5% सेट किए, कॉन्फिडेंस लेवल 95%. दैट मीन्स 95% वी आर श्योर दैट योर डेटा व्हाट इट विल कम इज करेक्ट. आप सैंपल साइज से अगर एनालिसिस करेंगे तो दैट इज. और एस्टिमेटेड प्रोपोर्शन 0.1, जो 10% वाला एस्टिमेटेड प्रोपोर्शन उसको रखे हैं. सो इट्स अ स्मॉल पॉपुलेशन, ज्यादा बड़ा नहीं है, छोटा शहर था तो वी हैव टेकन स्मॉल पॉपुलेशन. और जो हमारा सैंपल साइज आया है दैट कम्स टू, नीचे लिखा हुआ है द एप्रोप्रिएट सैंपल साइज गिवन द पॉपुलेशन साइज एंड स्पेसिफाइड कॉम्बिनेशन ऑफ प्रेसिजन, वो जो आ रहा है 124 आ रहा है. ओके, तो अगर हम 124 हाउसहोल्ड को सर्वे कर लें आउट ऑफ दिस 1100, statistics says that ki your result will be appropriate. Agar aap 124 gharon ka sample leke agar aap data taiyar karte hain, no one will question you
कि आपका सैंपल साइज इज इनअप्रोप्रिएट, नहीं कर सकता है, डेटा कुछ है, डेटा जो आता है उस पर कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता, बिकॉज यू हैव डन योर सर्वे, यू हैव कलेक्टेड द डेटा, नो वन कैन क्वेश्चन योर डेटा. क्वेश्चन कहाँ कर सकता है? सैंपल साइज पे. अगर सैंपल साइज स्टैटिस्टिकली अप्रोप्रिएट नहीं है तो आप जो भी डेटा लेके आइएगा देयर विल बी अ क्वेश्चन मार्क कि योर सैंपल साइज इज इनअप्रोप्रिएट, वी आर नॉट गोइंग टू वैलिडेट दिस डेटा. सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि सैंपल साइज आप करिए. तो इसमें आ गया 124 सैंपल साइज आ गया. हमने हाउस होल्ड को गया पूछा उन लोगों से कि आप कहाँ काम करते हैं, कैसे जाते हैं और कितना टाइम लगता है. और उसके बाद आपने अभी तो बताए थे कि किस तरह से सैंपल को सेलेक्ट करना है. देर आर वेरियस मेथड्स कि आप रैंडमली भी सेलेक्ट कर सकते हैं 124 घर को, या फिर वी हैव स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, अलग अलग तरीके हैं. बट वॉट एवर मेथड्स यू अडॉप्ट, जो स्पेसिफाइड मेथड्स है उसके अनुसार हम लोग सैंपल को सेलेक्ट करके हम लोग सर्वे कर लिए 124 घरों को सर्वे कर लिए. एंड जब सर्वे हो गया तो देन यू टेबुलेट ऑल योर डेटा. नेक्स्ट प्लीज. ठीक है, तो हमने 124 को S1, S2, S3 से करते हैं, S8, S10 इसी तरह S124 तक सैंपल को हमने टेबुलेट कर दिया. और उसमें किस मोड से वो लोग जाते हैं, कितना टाइम लगता है, उसको भी टेबुलेट. दिस इज जस्ट हाइपोथेटिकल डेटा, दिस इज नॉट द रियल डेटा. आई हैव जस्ट रिटन इट कि फुट से जाता है, सैंपल वन गए काम करने जाता है, फुट पैदल जाता है, 20 मिनट का टाइम लगता है, उसको रिकॉर्ड कर लिए. दूसरे घर में गए, वो बेचारा साइकिल से जाता है, उसको 8 मिनट टाइम लगता है. कोई कार से जाता है, कोई बस से जाता है, कोई ऑटो से जाता है, कोई किसी के साथ जाता है, कोई टेम्पो से जाता है, एवरीथिंग वी हैव कैलकुलेटेड. कहाँ जाता है वो भी कर लिया, और कितना टाइम लगता है वो भी कैलकुलेट कर लिया. सो योर डेटा कलेक्शन पार्ट इज रेडी. जब डेटा कलेक्शन रेडी हो गया तो आप इसको एक्सेल सीट पे रख दीजिए. एक्सेल सीट इज अ वेरी ग्रेट टूल. SPSS हम लोग इस्तेमाल करते हैं. SPSS कभी सॉफ्टवेयर नहीं है तो कभी चलाना नहीं आता तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है. बट दोज हु आर यूजिंग SPSS इज अ वंडरफुल टूल. अब डाटा डालिए आपको हजारों रिजल्ट उसमें आ जाएगा. ओनली थिंग इज दैट कि अब समझना पड़ता है कि ये डाटा क्या आया नहीं आया. जो जो काम है उतना सा उठा लीजिए, जो समझ में नहीं आया उसको छोड़ दीजिए. ओके, बट अगर आपके पास SPSS नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं, ऐसा थोड़ी होगा कि हम लोग रिसर्च नहीं करेंगे. एक्सेल तो होगा ना, आपके पास एक्सेल है. एक्सेल में बहुत ऐसा चीज है जो कि आप 100% रिसर्च कर सकते हैं आर्किटेक्चर प्लानिंग में. यू डोंट नीड SPSS. SPSS के जितने टूल्स अवेलेबल है वो एक्सेल के डिस्क्रिप्टिव, आप जो वहां पे फॉर्मूला रहता है ना, वहां सारा चीज अवेलेबल है. नोवा से लेके सारा चीज, मेनी थिंग्स वी डोंट नो. आप अगर एक्सप्लोर करना चाहें तो लॉट ऑफ थिंग्स आर अवेलेबल देयर. तो हम इसमें कुछ नहीं, हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स एक टूल है वहां पे, वो हम सिर्फ चूज किए एक्सेल में. ठीक है, तो हमने डेटा सेलेक्ट कर लिया. S1 का ट्रेवल टाइम 20 से उठा के नीचे S124 तक का डेटा सेलेक्ट किया, डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स को क्लिक किया, एंड योर रिजल्ट इज इन कॉलम 1. ठीक है, तो ये डेटा देखिए. अब क्या डेटा दे रहा है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, लेट अस सी. मीन हमको दे रहा है, स्टैंडर्ड एरर दिखा रहा है. व्हाट इज स्टैंडर्ड एरर, वी हैव सीन इन द मॉर्निंग कितने तरह के एरर को क्लब करके स्टैंडर्ड एरर आता है. मीडियन दिखा रहा है, वी नो व्हाट अ मीडियन इज. मोड अवेलेबल नहीं है इसमें. स्टैंडर्ड डेविएशन दिखा रहा है, बस क्लिक ऑफ बटन. हम स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला ये नहीं लगाए कि मीन निकाले, मीन से फिर इसको घटाए, उसके बाद इसको स्क्वायर किए, स्क्वायर के बाद रूट किए, उसके बाद उसको डिवाइड किए, नथिंग. एक्सेल का वो इनबिल्ट फॉर्मूला है, उसमें स्टैंडर्ड डेविएशन मिल गया हमको, सैंपल वेरियंस मिल गया है. कुर्टोसिस जरूरत है, समझना है तो समझिए, नहीं समझना है तो लिव इट. स्क्यूनेस इज द डिस्पर्सन. फिर रेंज क्या होता है, मैक्सिमम डेटा और मिनिमम डेटा का डिफरेंस. मिनिमम कितना था, 6 मिनट. मैक्सिमम कितना था, 30. टोटल का सम भी दे दिया है, काउंट भी दे दिया है. वी हैव टेकन 7 डेटास हियर, 8 डेटास. ओके, तो ये करके आपको दे दिया है. तो ये एक्सेल से कर दिए हैं. तो दिस इज द बेसिक. आपको डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स तो समझ ही लेना है. एक्सेल में आप जाइए, नहीं अगर आपका डेटा एनालिसिस टूल बार अगर एक्सेल पे दिखा नहीं रहा तो आप यूट्यूब में जाइए, हाउ टू एड ऑन डेटा एनालिसिस टूल बार इन एक्सेल. आप गूगल पे सर्च कीजिए, यूट्यूब मेथड बता देगा कि प्लगइन को कैसे हम लोग ऐड कर सकते हैं. ओके, यू ऐड दैट प्लगइन इन योर एक्सेल सीट. देखिए, रिसर्च जो होता है ना, छोटे छोटे रिसर्च से ही बड़ा रिसर्च होता है. इफ यू वांट कि यू वांट टू डू ए वेरी हैवी रिसर्च, ह्यूज रिसर्च वर्किंग ऑन दिस, तो नहीं होगा आपसे. एक रिसर्च का एक एनवायरमेंट आप में बनाना पड़ेगा विथ अ स्मॉलर रिसर्च.
एज ए टीचर हम क्या बोले, आई स्टार्टेड विद द रिसर्च ऑफ फाइंडिंग आउट कि कितने स्टूडेंट्स एब्सेंट हैं। सेकंड में हम क्या बताए, आप रोड पे जाके सिर्फ बाइसिकल गिनिए, बाइसिकल भी नहीं आप लोगों को गिनिए, उसको टैबलेट कीजिए, स्टैटिस्टिक्स आप उसको डालिए, डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, यू विल गेट ए वंडरफुल रिजल्ट जस्ट ऑन काउंटिंग द नंबर ऑफ पीपल। ओके, तो इंटेंशन कहने का मतलब है कि आप रॉकेट साइंस का रिसर्च नहीं करना है हमको, बट एक छोटे से रिसर्च को इक्वलेंट बनाना है रॉकेट साइंस के रिसर्च के बराबर। ओके, सो द सब्जेक्ट इज नॉट इंपॉर्टेंट, छोटे से सब्जेक्ट्स पे बड़ा से बड़ा काम कर सकते हैं। वी हैव ए वेरी फेमस, हमारे हेड मनोज सर बहुत बढ़िया एग्जाम्पल देते हैं कि IIT रुड़की में एक रिसर्च हुआ था सिर्फ चूड़ी पे, चूड़ी के कलर, चूड़ी के फॉर्म, चूड़ी के साइज पे, एक चूड़ी पे सिर्फ रिसर्च हुआ, एंड इट्स अ वंडरफुल रिसर्च। तो सब्जेक्ट इज नॉट इम्पॉर्टेंट, रिपीटेडली आई एम सेइंग कि सब्जेक्ट ऑफ रिसर्च आप कितना हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ग्रोथ कराते हैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे, एंड होल वर्ल्ड इज ओपन। आप छोटा से छोटा टॉपिक उठा लीजिए, उस पर बहुत सारे काम किया हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि काम ओवर हो गया है, उस पर और काम आप कर सकते हैं। ओके, कर ये बोले कि थर्मल कंफर्ट पटना का हो गया, ये लड़की कर ली है, नहीं वो कुछ नहीं हुआ है, दैट इज जस्ट आइसिंग, अभी पूरा पहाड़ बनाना बाकी है। ओके, और ये अगर सोचे कि हमारा दुनिया में जितना इन्वेंशन किया हुआ था सब हो गया है, अब और ग्रोथ नहीं है, तो ये एप्पल अगर आईफोन देखें तो 13, 14, 15 कहां तक जाएगा, वी डोंट नो, बट एक एप्पल i13 देखे तो हमको लगता है यार इसमें सब चीज है, व्हाट एल्स, तो रिसर्च तो बंद हो जाएगा। जो लोग लगे हुए हैं, देयर इज ऑलवेज इनोवेशन, इनोवेशन हर एक चीज में पॉसिबल है। ये घड़ी जो आज हम देख रहे हैं ना, दिस इज कॉल्ड स्मार्ट वॉच, ठीक है, 1200 का स्मार्ट वॉच है, कोई बहुत एप्पल का नहीं है, साधारण कंपनी का स्मार्ट वॉच है। पहले हमारे पापा जी जो लोग या दादाजी लोग जो घड़ी पहनते तो उसमें सुई देना पड़ता था रोज सुबह सुबह, ठीक है, उसको बोलते थे चाबी देते थे हम लोग उसको, तो अगर दादाजी चाबी देना भूल गए तो वो घड़ी बंद हो जाती थी, फिर समय मिलाते थे बढ़ा के और उसके बाद फिर चाबी देते थे। फिर आया ऑटोमेटिक वॉच, ऑटोमेटिक वॉच में क्या था, एक डायल लगा था, इनोवेटिव पीस था, तो आप जैसे मूवमेंट आपका घड़ी होगा तो वो उसी में उसका चार्ज हो जाता था, घड़ी को अगर आप पहन के नहीं घूम रहे तो घड़ी बंद हो जाती थी, ठीक है। देन व्हाट केम, देन केम द बैटरी वाला घड़ी आ गया, तो छोटा सा सेल लगा दीजिए, साल दो साल तक आराम से चलेगा। फिर क्या आ गया कि अब घड़ी लोगों ने पहनना छोड़ दिया था, मोबाइल आ गया, मोबाइल में कैमरा है, घड़ी है, तुम्हारा हार्ट बीट नापता है, सब कुछ नापता है, तो एवरीथिंग इज योर फोन, तो वी स्टॉप्ड वेयरिंग दिस। तो घड़ी वालों को लगा कि साला घड़ी बंद कर दिया, तो इसमें स्मार्ट वॉच ने क्या किया कि आपका हार्ट बीट भी नापेगा, आपका ब्लड प्रेशर नापेगा, आप टेंशन में है तो वो भी बता देगा कि टेंशन, आप पानी नहीं पिए तो वो भी बता देगा कि पानी आप नहीं पिए, आप पैदल चल रहे हैं वो भी बता देगा कितना स्टेप चले हैं, कितना स्टेप चलना है, तो इसको स्मार्ट वॉच नाम दे दिए। तो जो लोग घड़ी नहीं पहनना लगे थे, अगेन वी आर स्टार्टेड वॉचिंग दिस वॉच, घड़ी पहनना स्टार्ट कर दिए। तो ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ भी आउटडेटेड नहीं होता है, देयर आर चांसेस ऑफ इनोवेशन। तो उसी तरह रिसर्च में ऐसा नहीं है कि उसने उस पर रिसर्च कर दिया तो उस पर काम नहीं हो सकता है, या एक एक पर्टिकुलर टॉपिक पे दूसरा लोग नहीं कर सकते हैं काम। आज के डेट में स्नेहल काम कर रही है, कल के डेट में कोई दूसरा आएगा बोलेगा कि हम थर्मल कंफर्ट पे ही काम करेंगे और पटना पे ही काम करेंगे, आई विल टेल देम कि यू डू इट, और बता देंगे ये सब काम कर रही है, और उसके बाद तुम सोचोगे उसके बाद क्या काम करोगे। तो इट इज द वे आवर फ्रेटर्निटी ग्रोस, आर्किटेक्चर, हमारा आर्किटेक्चर इतना बढ़िया था, आप अगर बृहदेश्वर टेम्पल से लेके आप जो भी टेम्पल बना हुआ है, कनरिया महादेवा है, यू सी द एफर्ट दैट पीपल हैव पुट, उसमें क्या था कि कारीगर हुआ करते थे, आर्किटेक्ट नहीं, दोज वर द शिल्पकार, दोज वर द पीपल हु यूज्ड टू डू, तो वो एक गुरु और चेला परंपरा था, गुरु चेला को सिखाता था एंड इट कैरिड फॉरवर्ड, कुछ डॉक्यूमेंटेड थे, कुछ डॉक्यूमेंटेड नहीं भी थे। आजकल का क्या एडवांटेज है कि एवरीथिंग इज डॉक्यूमेंटेड, आज अमेरिका में क्या हो रहा है, US में क्या हो रहा है, लंदन में क्या रिसर्च हो रहा है, वी आर ऑन ए क्लिक ऑफ बटन अवेलेबल है। तो हमारा जो इतना बढ़िया रिसर्च था, जो हरिमोहन पिल्लई सर ने जो फर्स्ट भाषण दिया था, दैट वॉज सो मच इंस्पायरिंग। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग उन्होंने वो क्या कहा था कि आई वॉन्टेड टू पब्लिश दिस रिसर्च वर्क इन मलयालम, नॉट इन इंग्लिश। Why we will publish my own research, जो हमारा vernacular research है, why I will publish it in English? But that was the requirement of the institute, IIT का requirement था कि English में publish करेंगे, पूरी दुनिया देखेगी, मलयालम में तो मलयाली people, तो what?
सो दैट बट उनका जो सोच था ना कि हम जो काम किए हैं वो हमारा रूट्स जो है उसमें काम होना चाहिए था. आई वॉन्ट टू डिफेंस माई थीसिस इन मलयालम, वाई नॉट? फ्रेंच लोग थोड़ी ना अंग्रेजी में डिफेंस करता है, फ्रेंच यूजेस फ्रेंच. दूसरा कंट्री वाला बट हमारे पास कुछ मजबूरियां हैं कि हमें इंग्लिश में करना पड़ता है, बट वी आर चेंजिंग. हमारे यहाँ आर्किटेक्चर प्रोग्राम वी आर गोइंग फॉर हिंदी, हिंदी में पढ़ा सकते हैं. ठीक है, दिक्कत ये हमारे पास आ गया कि अब थर्मल कंफर्ट का अगर हिंदी खोजने जाए या फिर स्टैंडर्ड डेविएशन का हिंदी खोजने जाए तो हम ही चकरा जाएंगे, बिकॉज वी आर नॉट यूज टू इट. बट आई थिंक द टाइम विल कम व्हेन ये बैरियर खत्म हो जाएगा एंड वी कैन हैव आवर ओन वर्नाकुलर लैंग्वेज में रिसर्च. ये जो पावर पॉइंट बना रहे हैं अगर हिंदी में बनाना रहता या फिर अदर लैंग्वेजेस में, बंगाली में बनाना होता या तमिल में बनाना होता या तेलुगू में बनाना होता या फिर मलयालम में बनाना होता या मराठी में बनाना होता, एटलीस्ट टू दोज पीपल जहाँ पे स्पेसिफिक हो. अगर हम महाराष्ट्र में जाएं, अगर हमारे पास ये स्लाइड मराठी में बना हुआ रहे दैट वुड बी वंडरफुल, और हमें मराठी आता रहे तो. ओके, सो होल थिंग इज दैट की रिसर्च आप किसी भी फील्ड में कर सकते हैं, और स्टार्ट योर रिसर्च, छोटे छोटे रिसर्च स्टार्ट कीजिए. रिसर्च इज नॉट ओनली पीएचडी वर्क. ऑल द रिसर्च का मतलब ये नहीं कि हम रिसर्च करेंगे एंड वी वॉन्ट ए पीएचडी डिग्री. ग्रेजुएट अगर जो लोग टीचर्स हैं बच्चों को, जो आर्किटेक्चर के स्टूडेंट्स हैं, उनको छोटे छोटे रिसर्च के आदत दिलवाइए अभी से. ओके, तो एक रिसर्च का ना एक एनवायरमेंट क्रिएट करना पड़ेगा. इट्स नॉट ऑलवेज कि पीएचडी डिग्री के लिए ही रिसर्च करें. ओके, और जो लोग डायरेक्टली रिसर्च में जंप करते हैं पीएचडी डिग्री में, वहां पे प्रॉब्लम आता है. हमारे साथ भी वही प्रॉब्लम आ रहा था. हमने कभी रिसर्च नहीं किया था, प्रोजेक्ट किया था. मास्टर्स लेवल में इट इज प्रोजेक्ट, बीएड लेवल में प्रोजेक्ट. घर बनाना है तो बना दिए, म्यूजियम बनाना है बना दिए, उसमें केस स्टडी किया, ऐसे ऐसे बना हुआ था, उसी को थोड़ा बहुत चेंज वेंज करके कर दिए. मास्टर्स में एक यूआरडीपीएफआई गाइडलाइंस का ये है, हमारे पास ये अवेलेबल है, ये कमी है, उसको पूरा कर दिया प्रोजेक्ट. तो यहाँ पर दो चीज समझना जरूरी है, हाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोजेक्ट एंड व्हाट इज द रिसर्च. बहुत सारे स्टूडेंट शुरू में आ जाते हैं कि सर हमको ये करना है, तो दैट बिकम्स अ प्रोजेक्ट. अब प्रोजेक्ट तो हमको समझाना पड़ता है कि हाउ प्रोजेक्ट इज डिफरेंट फ्रॉम रिसर्च. ओके, सो दैट वो फर्स्ट स्टेज है. उसके बाद अदर थिंग्स, मेनी अदर थिंग्स आर देयर, वी विल मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड. यस प्लीज. आई जनरली डेविएट फ्रॉम द टॉपिक, बह जाते हैं ना, तो बह जाते हैं. सो प्लीज, दिस इज द पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट. ये सब बेसिक सब चीज आता है. तो पैरामेट्रिक टेस्ट जहाँ पे हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन डेटा है, तो वहाँ पे पैरामेट्रिक टेस्ट इस्तेमाल करेंगे, और जहाँ पे डेटा हमारा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है तो वहाँ पे वी विल यूज नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट. अब ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है ये जानेंगे तभी तो पैरामेट्रिक टेस्ट और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट लगा पाएंगे. तो वो भी बताएंगे नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है. नेक्स्ट प्लीज. टाइप ऑफ टेस्ट, पैरामेट्रिक टेस्ट में ये सब टेस्ट लगा सकते हैं, ये लिखा हुआ है. बट नॉन पैरामेट्रिक में ये सब का यूज भी नहीं होगा. नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट जनरली कम होता है आर्किटेक्चर प्लानिंग में ना. मोस्ट ऑफ द टाइम योर डेटा विल बी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट में देर आर मोर देन 100 टाइप्स ऑफ टेस्ट. अगर उसमें तो जरूरत ही नहीं है तो हम लोग क्यों जाएंगे. तो उसको ब्लैक में लिख दिए. अगर बहुत स्पेसिफिक जिसको रिसर्च करना हो तो वो पर्टिकुलर टेस्ट नॉन पैरामेट्रिक में जाता है. बट मोस्ट ऑफ द टाइम चार पांच मॉड्यूल है हमारे पास पैरामेट्रिक टेस्ट के. टी टेस्ट है, काई स्क्वायर टेस्ट है, नोवा है. और तो उसी से हमारा काम चल जाता है मोस्ट ऑफ द टाइम. बट दैट की आवर डेटा शुड बी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. और ज्यादातर डेटा हमारा आर्किटेक्चर प्लानिंग में मोस्ट ऑफ देम आर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. व्हाट इज नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, हम दो मिनट टाइम लेके बता देते हैं. सपोज आई एम ए रिसर्चर एंड आई वॉन्ट टू फाइंड आउट व्हाट इज द हाइट ऑफ ए एडल्ट गर्ल या एडल्ट वीमेन इन इंडिया. ठीक है, क्वेश्चन यही है कि किसी ने आज तक कोई ये काम नहीं किया. हम जानना चाहते हैं कि नॉर्मल जो लड़की है इंडिया में, वयस्क लड़की, एडल्ट गर्ल या वीमेन, उसका एवरेज हाइट क्या है. तो अगर सैंपल साइज पे जाएं और उसके अनुसार हम लोग सैंपल खोजें तब तो बहुत हो जाएगा. पॉपुलेशन तो हम लोग 150 करोड़ हैं, तो उस हिसाब से बहुत हो जाएगा. तो व्हाट वी डू इज वी गो फॉर ए सैंपल, 1000 का सैंपल लेते हैं और रैंडमली हम 1000 एडल्ट वीमेन को गए और हाइट नाप लिए और हम लोग उसका मीन निकाल लिए. ओके, अब मीन के साथ कुछ उससे ऊपर होगा, कुछ उससे
कम डेटा होगा, 1000 डेटा हमारे पास है, तो एक मीन के सम ऑफ द डेटा विल लाई ऑन द लेफ्ट हैंड साइड जो कि उस मीन से कम हाइट है, एंड सम ऑफ द डेटा विल लाई ऑन द राइट हैंड साइड जो कि मीन से ज्यादा हाइट है। इफ यू गेट दैट बेल कर्व, जिसको बेल कर्व भी बोलते हैं, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व को बेल कर्व बोलते हैं, दैट मीन्स एक पर्टिकुलर रेंज में मीडियन के आसपास 68% ऑफ योर डेटा लाई करता है। ये 68 कहां से आया, व्हाट इज स्टैंडर्ड डेविएशन 1 जो कि मीन के दोनों तरफ रहता है। अगर इस तरह का फिनोमेना वो अगर दिखाता है तो इट इज ए नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा। ओके, तो ये चेक कर लेना बहुत जरूरी है कि योर डेटा इज नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड सो दैट यू कैन अप्लाई द पैरामेट्रिक टेस्ट। नेक्स्ट प्लीज। तो ये हम जो बात कर रहे थे ना, वी वांट टू फाइंड द स्टैटिस्टिक्स रिगार्डिंग हाइट ऑफ एडल्ट गर्ल इन इंडिया। अ सैंपल ऑफ 100 गर्ल्स वर रैंडमली सिलेक्टेड एंड हाइट वाज मेजर्ड। तो यहाँ पे 100 गर्ल्स को हम लोग मेजर किए हैं और मीन समझिए कि 150 आ गया। ओके, और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने का फॉर्मूला है और उससे स्टैंडर्ड डेविएशन मेरा 10 सेंटीमीटर आ रहा है। तो यू फाइंड, यू शुड नो इट कि योर 150 इज द मीन, लड़कियों का हाइट 150 सेंटीमीटर 5 फीट के इक्विवेलेंस इज माय मीन और हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन 10 है। लेट अस सी, अब उसको ग्राफ पे प्लॉट करेंगे हाउ दिस स्टैंडर्ड डेविएशन 10 इज यूजफुल फॉर अस इन ए नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा। नेक्स्ट प्लीज। यस, ओके, तो यहां पर ना मीन जो 150 सेंटीमीटर है, यू पुट जहां पे 0 लिखा हुआ है ना ग्राफ पे नीचे एक्स एक्सिस पे, दैट रिप्रेजेंट्स द मीन। उसका मतलब वहां पर 150 सेंटीमीटर इज द मीन और यू सी दैट कि उस 0 के राइट हैंड साइड वी हैव 1 स्टैंडर्ड डेविएशन रिटर्न और उस मीन 0 के लेफ्ट हैंड साइड यू हैव -1 स्टैंडर्ड डेविएशन रिटर्न। तो वही दिखाता है 1 स्टैंडर्ड डेविएशन का रेंज इज फ्रॉम -1 to +1। व्हाट डज इट मीन? इसका मतलब हुआ कि 150 सेंटीमीटर जो हमारा मीन हाइट है इन सेंटीमीटर, उसमें 10 हम जोड़ देंगे तो 150 में अगर हम 10 जोड़ते हैं तो वो 160 सेंटीमीटर आ जाता है और 150 में लेफ्ट हैंड साइड में 10 हम घटा देते हैं, ओके, तो वो 140 सेंटीमीटर हो जाता है। तो अब हमारा रेंज क्या हो गया, 140 सेंटीमीटर से 160 सेंटीमीटर में 68% ऑफ योर डेटा विल लाई अगर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो। दैट मीन्स विद इन रेंज के आसपास, रेंज के आसपास मतलब रेंज मतलब सॉरी मीन के आसपास, मीन कितना था 150, इसके लेफ्ट हैंड 140, मीन 150 और राइट हैंड साइड 160, मतलब 140 से लेके 160 सेंटीमीटर में पूरे इंडिया के गर्ल्स को आप नाप लीजिए, 68% ऑफ द लेडीज विल फॉल विद इन दिस रेंज। ओके, सो दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन 1, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। कम टू स्टैंडर्ड डेविएशन 2, 1 से 2 के बीच में, तो स्टैंडर्ड डेविएशन 1 हायर साइड में क्या था, 160 to 170। ओके, तो 160 सेंटीमीटर से 170 सेंटीमीटर के रेंज में हमारे पास टोटल गर्ल्स जो आएगा 13.6% ही आएगा। ओके, तो 160 सेंटीमीटर से 170 सेंटीमीटर के बीच में टोटल पॉपुलेशन का सैंपल से हम निकाले हैं बट इट इज एप्लीकेबल टू ऑल द पॉपुलेशन, तो 13.6 महिलाएं जो हैं वो 160 से लेके 170 के बीच में आएगा। कम टू लेफ्ट हैंड साइड जहां पे 13.6% है, तो आपका 0 पे वो 150, -1 स्टैंडर्ड डेविएशन पे 140 और -2 पे 130, तो 140 सेंटीमीटर से 130 सेंटीमीटर, आई रिवर्स इट, 130 सेंटीमीटर से 140 सेंटीमीटर के बीच में भी 13.6% लड़कियां आएंगी। ओके, और फिर बाकी थर्ड में भी हम जा सकते हैं, थर्ड विल बी 150, 160, 170, 170 से 180 सेंटीमीटर में सिर्फ 2.1% आएंगी और 180 सेंटीमीटर से ऊपर सिर्फ 0.1% आ पाएंगी। ओके, सो ये समझना बहुत जरूरी है एज ए रिसर्चर ना, कि हम लोग एक सैंपल उठाए थे, 1000 लड़कियों का सिर्फ सैंपल उठाए हैं और उसमें से हम पूरा इंडिया के डाटा के बारे में बता रहे हैं, एंड दैट ऑल्सो विथ कॉन्फिडेंस। नो वन कैन स्टैटिस्टिकली से दैट कि आपने, आपका ये डेटा रॉन्ग है, एवरीवन विल प्रूव दैट
कि 1000 लड़कियों को उठा के हमने नापा है और हमने ये टेबलेट किया है एंड इट इज ट्रू, स्टैटिस्टिकली ट्रू, मतलब योर डेटा विल बी बिलीव्ड बाय ऑल. ओके, तो ये पावर है स्टैटिस्टिक्स में कि हम पूरे को नहीं नापे हैं, पूरे पॉपुलेशन को हमने नहीं नापा, एक सैंपल को निकाला, सैंपल को हमने डेटा लिया, उस डेटा को एनालिसिस किया, कुछ टेस्ट किया और उस डेटा के बल पे, उस सैंपल के बल पे हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि दिस डेटा इज एप्लीकेबल टू ऑल द पॉपुलेशन. ओके, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का बेसिक मतलब यही है कि हमारे काम को छोटा कर रहा है, अदरवाइज हर एक डेटा को करना पड़ता है. सेंसस इज वाइट सो डिफिकल्ट, सेंसस इज डिफरेंट फ्रॉम सैंपल सर्वे. 100% सैंपल सर्वे इज द सेंसस सर्वे, उसमें 100% घर को काउंट करते हैं, 100% घरों में जाते हैं और जो भी सेंसस का डेटा है वो कलेक्ट करते हैं. सेंसस सर्वे इज नॉट ए सैंपल सर्वे, माइंड इट, 10 साल के बाद इसीलिए कराते हैं. ओके, सेंसस इज 100% सैंपल सर्वे, कोविड के वजह से हो नहीं पाया 2021 में, 22 बीत गया, 23 बीत गया, पता नहीं होगा कि नहीं होगा और वी आर स्किपिंग इट. अभी कुछ पता भी नहीं चल रहा है whether census 2021 will be counted or not, but वो करते हैं, 10 साल में एक बार हम लोग करते हैं. सो ये चीज ना, ये स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन के साथ स्टैंडर्ड डेविएशन 1, स्टैंडर्ड डेविएशन 2, स्टैंडर्ड डेविएशन 3, ये समझना बहुत जरूरी है. ये अगर समझ गए आपको इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा एनालिटिकल रिसर्च में कि यू विल एंजॉय रिसर्च. टुडे इफ एनीवन इज नॉट एंजॉयिंग रिसर्च जस्ट बिकॉज कि स्टैटिस्टिकली वो उतना सक्षम नहीं है कि वो समझ सके और डेटा एनालिसिस कर सके. अब यहीं पे रिजेक्शन रीजन आता है कि ये जो 2.1% में अगर कोई हमारा ऑब्जेक्ट आता है डेटा, वी रिजेक्ट द हाइपोथेसिस. अभी हम लोग हाइपोथेसिस की बात नहीं कर रहे, अभी थोड़ी देर में हाइपोथेसिस की बात करेंगे. व्हाट इज हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस कैसे बनाते हैं, हाउ टू एक्सेप्ट द नल हाइपोथेसिस, हाउ टू रिजेक्ट द ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस, ये सारी बात आते हैं. क्योंकि आप रिसर्च जब भी करेंगे ना, तो पहला क्वेश्चन आ जाएगा इंटरव्यू में, व्हाट इज योर रिसर्च हाइपोथेसिस, व्हाट इज योर रिसर्च क्वेश्चन, व्हाट इज योर रिसर्च गैप. यही तीन चीज आपको इनिशियली में इतना परेशान कर देगा कि आपका दिमाग खराब होने लगेगा. तीन क्वेश्चन, माइंड इट, व्हाट इज योर रिसर्च क्वेश्चन, व्हाट इज योर रिसर्च गैप एंड व्हाट इज योर हाइपोथेसिस. अब क्या है कि हाइपोथेसिस के लिए आपको रिसर्च क्वेश्चन आपको बोलेगा पढ़ते रहिए, जर्नल पढ़िए, बोलेगा 1000 जर्नल पढ़ लिए, 1000 पेपर पढ़ लिए, रिसर्च गैप आया बट रिसर्च गैप नहीं आया. अरे इतना आसान है रिसर्च गैप लाना, थोड़ी ना आसान है, इट्स नॉट इजी. एज ए टीचर हम लोग बोल देते हैं यू फाइंड आउट द रिसर्च गैप, इट्स नॉट इजी फॉर ए टीचर, इट्स अ गुड वे टू एस्केप कि बच्चा को, इट्स अ रैगिंग, अल्टीमेटली इट्स अ रैगिंग फॉर द स्टूडेंट्स. ऐसा इसलिए रैगिंग करते हैं कि हम लोग भी रैग हुए हैं. We were also researcher. We were also ranked. So it's a, my dear friend, it's a process to become a doctorate. ठीक है? तो ये questions novelty नहीं है आपके paper में, hence rejected. ये भी एक process है. इससे गुजरना पड़ेगा आपको. If you think that कि हमारा paper भेजें और accept हो जाए Elsevier में, Taylor Francis में, और we have got a doctorate degree, तो आज हर एक बिहार का बच्चा के आगे architect और बगल में एक bracket में doctorate लग गया रहता. ऐसा नहीं है, माई फ्रेंड इज स्माइली एंजॉइंग, इट्स गुड. तो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है. डॉक्टरेट, यू विल हैव टू अर्न द डॉक्टरेट डिग्री. ठीक है, जैसे हर कोई साधु नहीं हो सकता है ना, हर कोई साधु नहीं हो सकता है. आप अपना जीवन को त्याग कर सकते हैं तभी आप साधु हो सकते हैं. उसी तरह आप ऑलमोस्ट 5 से 6 साल यू आर त्याग रहे हैं, आप अपने जीवन का सब सारी खुशी को त्याग कर रहे हैं डॉक्टरेट अर्न करने के लिए. और अगर आप नहीं त्याग पा रहे हैं तो आपको डॉक्टरेट नहीं मिलेगा. यू राइट, आई थिंक सुब्रजीत में एग्री विथ मी. इफ यू आर नॉट डेडिकेटेड, इफ यू आर नॉट एब्सोल्युटली, यू आर नॉट ईटिंग रिसर्च, ड्रिंकिंग रिसर्च, मूविंग विथ रिसर्च, यू आर नॉट गोइंग टू गेट अ डॉक्टरेट. इट इज नॉट एन ओवरनाइट जॉब. यस, तपस्या है आपके लिए. ठीक है, दैट्स व्हाई डॉक्टरेट इज सो आसान नहीं है. आप हमारे यूके बैनर्जी को जानते हो सर? यूके यूके भी सर.
तो इट ही वाज यूके विसर्स फर्स्ट या सेकंड बैच का स्टूडेंट सो आई गो आई वेंट एंड देन आई मेट हिम इन हिज ऑफिस तो उसने बोला देन ही सेड मी दैट व्हाई ओ यू हैव डन पीएचडी आई सेड यस आई हैव डन पीएचडी Each project of mine is a PhD. I smiled. I said, "Wish you all the best." That's correct. इसीलिए ना कि हम लोग ना जैसे ही बच्चा आता है उसको पहला चीज जो बताएं what is difference between a project and what is difference between a research. वो अगर आप नहीं समझेगा ना तो आपका research एक project बन के रह जाएगा. Here we are not. Project का तो हम लोग मास्टर्स लेवल में तो प्रोजेक्ट ही तो कराते हैं. आप इतना क्रेडिट पूरा कीजिए, एक डिसर्टेशन आप सबमिट कीजिए, यू डिफेंस इट. छोटे लेवल का डिफेंस इतना रगड़ा ही नहीं होता है एंड यू गेट द अवार्ड डिग्री. उसमें सबको मिल जाता है. Those who ever take the admission in master's program, they get the degree. PhD में only 50% get the degree. Even 50% भी मुश्किल हो जाता है. यहाँ पे आप एनरोल कर लिए, बहुत दिन बीत गया एंड वो फ्रस्ट्रेट होकर किसी का जॉब लग गया, भाग गया. कोई बोला कि हमसे ना हो पाएगा, वो हमको भी प्रणाम किया और इंस्टीट्यूट को प्रणाम किया. एंड मेनी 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 हैव लेफ्ट इट बिकॉज़ ये है तो है, बस वी हैव टू एक्सेप्ट इट. अगर हमारे अंडर से रिसर्चर अगर नहीं कर पा रहे हैं तो वी एक्सेप्ट इट कि 10 में से 5 6 ही कर पाएगा, वो पहले ही मान लेते हैं. कोई 2 साल में भी कर लेता है, कोई 3 साल में भी कर लेगा, कोई 7 साल में भी करेगा, कोई 10 साल में भी करेगा और कोई नहीं भी करेगा. वी अज्यूम इट. अब NEP तो दे दिया फ्लेक्सिबिलिटी, आप छोड़ के चले जाइए, 10-20 साल भी आइए तो आपको कर सकते हैं. दे हैव गिवन द NEP, सो वी आर आल्सो हैप्पी कि आफ्टर रिटायरमेंट आल्सो हमारे कैंडिडेट निकलते रहे. कुछ कैंडिडेट जाएंगे आते रहेंगे. सो इट्स अ गुड, मतलब अगर जब जागो तभी सवेरा. यार अभी मन नहीं कर रहा रिसर्च कर लेकर चले, जॉब करने जा रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, 20-25 साल लगा तो दैट्स अ गुड. इनफैक्ट होना चाहिए. हायर रिसर्च में एज लिमिट तो कुछ होता नहीं है, जब मन हुआ तब स्टार्ट कर दिए. इट्स गुड. मींस आई रियली अप्रिशिएट द NEP का पॉलिसी की जैसे BArk में भी हम नहीं समझ पाए. एक ही साल में आप डिप्लोमा लेके ये सॉरी सर्टिफिकेट कोर्स लेके चले जाइए. वी आर ऑफरिंग सर्टिफिकेट कोर्स 2 साल के बाद आप डिप्लोमा. इट्स गुड, मतलब आई लाइक दिस. अब 5 साल हमको आर्किटेक्चर साला पढ़ना ही नहीं तो हम क्यों पढ़ेंगे. 2 साल में हम डिप्लोमा लेके हम और एंड मोरओवर इन अ बैच ऑफ 40 यू तुम 40 आर्किटेक्ट तैयार भी नहीं कर सकते हो ना. फालतू है, कोई आर्किटेक्चर पढ़ना ही नहीं चाहता. बाद में कोई प्रैक्टिस नहीं, कोई सॉफ्टवेयर में चला गया, कोई बैंक में चला गया, हमारे यहाँ कोई टीचर बन गया, तो कोई इधर उधर हो गया. सो इट्स ओपन. अब 5 साल तक उसको क्यों छोड़ेंगे. आप उसको डिग्री दे दीजिए, 3 साल में BSc इन आर्किटेक्चर दे दीजिए. लेट देम वर्क, लेट देम बी अ बैंक PO एंड एनीथिंग एंड ऑल. तुम्हारा गेट का बुक का रॉयल्टी कम हो जाएगा गुरु. हाँ सुमन जी बहुत पैसा कमा लिया यार. एवरी बुक हैज अ रॉयल्टी. सो इट हैज 8-9 साल में हो गया. इट हैज गिवन मी मोर देन एक्सपेक्टेशंस. चलो गुड. एवरी दिस इज व्हाट एन एकेडमिशियन इज. यस ओके. तो हम लोग यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन में थे, तो इस चीज को समझ लीजिए. मतलब ना अभी भी ये इसको भी नहीं पता है हमारी रिसर्च स्कॉलर को, इसको भी कभी कभी बताते हैं या कभी कभी भूल भी जाती है. तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, 1 स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, 2 क्या है, 3 क्या है. उसके बाद आप छोटा छोटा रिसर्च कीजिए ना, आपका पेपर छप जाएगा. आई एम नॉट सेइंग कि आप, आई एम ऑलवेज सेइंग माई स्टूडेंट्स की एल्सेवियर और ये बड़े बड़े नाम के पीछे अभी स्टार्टिंग में मत भागिए. देर आर लॉट ऑफ UGC जर्नल्स ओके, उसमें उतना तगड़ा नहीं है. दे टेक द APC जो आपके जो पेपर्स को वो पोस्ट कर रहे हैं वेबसाइट पे, आपको DOI दे रहे हैं, आप रहे ना रहे आपके पेपर को वो विजिबिलिटी करा रहा है. स्मॉल फी, वेरी स्मॉल फी. आपका जहाँ पे MDPI 1.5-2 लाख रुपया APC चार्ज लेता है, दिस जर्नल चार्ज 1-1.5 हज़ार रुपया में आपके पेपर को होस्ट कर रहा है वेबसाइट पे. वट इज रॉन्ग इन दैट. ठीक है, आपका जो स्कोर है वो नहीं मिलेगा. स्कोपस का स्कोर, फॉरगेट स्कोपस ना. You start with the journals that are locally जो छप रहा है. चित्रलेखा जर्नल, वेरी गुड जर्नल. सो बंगाल में 2-3 जर्नल है, उड़ीसा में 4-5 जर्नल है. I was amazed to see some of the journals published from ये. Forget H index, ये index छोड़ दीजिए. Initial stage में you forget it. Publication is more important. Okay? आप publish कराइए ना. नहीं publish होता तो आप research kit पे publish कीजिए ना, उस पर आप citation लाइए ना. Forget about the Scopus and all or ESCI. जब आप उस लेवल में आ जाइएगा, when you are a very good researcher that comes on time,
अभी भी हम लोग स्ट्रगल कर रहे हैं एससीआई स्कोपस में छपवाने के लिए, तो व्हाट यू कैन एक्सपेक्ट एट द इनिशियल स्टेजेस, तो यू कीप ऑन वर्किंग। जो पेपर 5 साल पहले रिजेक्ट हो गया था आज छप रहा है, उसको मॉडिफाई कर दिए, उसके बाद इट्स गेटिंग पब्लिश्ड, तो योर एफर्ट विल नेवर गो वेस्ट। पेपर आप लिखिए, रिसर्च गेट पे प्री प्रिंट में डालिएगा, माइंड इट, पुट योर पेपर इन प्री प्रिंट विदाउट पीयर रिव्यू, मतलब आप प्रिंट के प्रोसेस में है, ठीक है, वो प्लेजरिज्म में नहीं आता है। व्हेन यू पुट ए पेपर इन प्री प्रिंट इन रिसर्च गेट, यू कैन, योर पेपर इज ओपन टू सबमिट टू एनी ऑफ द जर्नल्स, बिकॉज वो प्री प्रिंट का टैग लगा हुआ रहता है वहां पे, एंड वो पीयर रिव्यू नहीं किया हुआ है। Then you can send it for peer review and for the publication. Once that paper is published, you can link your that paper on ResearchGate with that original publication जिसने तुम्हारा publish किया है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? इससे क्या फायदा होगा कि आपको ना कम से कम एक enthusiasm मिलेगा, एक होता है ना जोश मिलेगा कि आप पेपर लिख दिए, छप नहीं रहा है, प्रिंट नहीं हो रहा, तो ये फ्रस्ट्रेशन में आप दूसरा पेपर लिखिएगा, दूसरा रिसर्च करिएगा ही नहीं। So why to be in frustration? Enjoy life ना, मंडल सर बोले ना, keep enjoying life यार सर, पेपर ऊपर छपते रहता है, पेपर ऊपर छपेगा, रिसर्च करते रहिए, प्रिंट करते रहिए, अपना citations बढ़ाते रहिए, SCI और स्कोपस के चक्कर में रहिएगा, तो आपका एक कोई पेपर पब्लिश नहीं होगा, forget it. Okay, next please. तो अब वहां पे एक जेड स्कोर का कॉन्सेप्ट आएगा, थोड़ा ना हम लोग एनालिटिकल बढ़ेंगे, कुछ समझ में आएगा, 50% समझ में आएगा, 50% समझ में नहीं आएगा, बिकॉज ऐसा ही होता है ये रिसर्च मेथोलॉजी के क्लास में, ऐसा ही होता है, कुछ समझ में आया कुछ, बस जान लीजिए एक जेड स्कोर होता है दैट इज रिलेटेड विथ योर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, और जेड स्कोर ही डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं। ओके, जेड स्कोर अगर आपका देखिए एक्स माइनस म्यू है डिवाइडेड बाई स्टैंडर्ड डेविएशन, तो जेड स्कोर अगर जीरो है आपका मतलब आप मीन के पास है। ओके, जेड स्कोर प्लस वन है मतलब मीन से एक स्टैंडर्ड डेविएशन आप एक आगे हैं। हम इसको अभी बताएंगे, हम थोड़ा सा रिसर्च गेट के रिजल्ट को लेके भी करते रहते हैं ना, तो दैट आई विल शो यू, ऐसे ही किया हुआ हमको मिल गया, तो हम उसका फोटो बहुत बढ़िया स्लाइड में नहीं है, रफ कागज में किया हुआ, तो उसको फोटो खींच के हम दिखा रहे हैं कि हाउ इट वर्क्स। नेक्स्ट प्लीज, आई थिंक दिस सेशन इज अप टू व्हाट टाइम, 4 o'clock? 4 o'clock. ओह माय गॉड, सब सारा समय तो बात में ही चला गया। तो एनीवे दिस इज द जेड टेबल है, यूज करना पड़ता है। देखिए ये एनालिटिकल रिसर्च में ना, आप जब डेटा एनालिसिस करेंगे तो डेटा एनालिसिस में एक फॉर्मूला आएगा कि कौन सा टेबल इस्तेमाल, कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करना, उस फॉर्मूला से आपको एक नंबर मिलेगा, उस नंबर को आप इस टेबल पे टेस्ट करते हैं, उस टेबल के या तो लेफ्ट हैंड आएगा, या तो सिलेक्शन रिजेक्शन में आएगा, या तो एक्सेप्टेंस जोन में आएगा, जिस जोन में आता है उसके अनुसार आपको हाइपोथेसिस करना होगा, ठीक है? प्रोसेस यही है। अब इसको समझ लेना पड़ेगा आपको कि हाइपोथेसिस राइटिंग कैसे करें, डेटा एनालिसिस कैसे करें, उस डेटा से जो वो वैल्यू आया है उसको टेबल में कहां पे रखें, वो टेबल आपका डिसाइड करेगा वेदर टू एक्सेप्ट द हाइपोथेसिस और वेदर टू रिजेक्ट द हाइपोथेसिस। नेक्स्ट प्लीज, ये हम गेट वाली बात कर रहे थे, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, मीन्स इसके बाद आई थिंक समय है नहीं ज्यादा, फास्टली करेंगे। सो लेट अस सी, ये हम ना गेट का स्टैटिस्टिक्स किए हैं, गेट जो बैचलर्स के बाद जो एग्जाम होता है मास्टर्स लेवल में एंट्री के लिए, दैट इज द गेट एग्जाम। इसमें हम ना मीन जो रखे हैं कि 10,000 स्टूडेंट्स करीब करीब गेट का एग्जाम देता है आज के डेट में, और सिलेक्शन जो होता है ना, कट ऑफ जिसको हम लोग बोलते हैं, वो करीब करीब 40 से 41, 42 इसी के आसपास वेरी करता है, कभी 39 हो गया, कभी 44 हो गया, बट किसी साल मान लीजिए कि कट ऑफ वॉज 42 मार्क्स, एंड द मीन मार्क्स जो कि हर एक साल ना गेट हर एक सब्जेक्ट का मीन मार्क्स निकालती है कि स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस कितना रहा, तो सपोज द मीन मार्क्स वाज 36, जो सेंट्रल लाइन दिखा रहा है बीच में आप देखिए, तो दैट इज 36 मीन मार्क्स वहां पे लिखा हुआ है, और कट ऑफ जो रेड वाला एरिया है ना, पूरा रेड से जो हम क्रॉस किए हुए हैं, दैट इज द रिजेक्शन जोन, मतलब अगर आप उस रेंज में है तो यू आर रिजेक्टेड, रिजेक्टेड मतलब यू डिड नॉट क्वालिफाई इट, उसको बोलते हैं हम लोग रिजेक्शन जोन, मतलब आपको अगर 42 नंबर से कम मार्क्स आता है तो यू आर इन द रिजेक्शन जोन। सिलेक्शन जोन क्या है, 42 नंबर से ऊपर वाला भाग। ओके, तो 42 से ऊपर अगर आता है तो यू आर इन द सिलेक्शन जोन। तो ये 42 जो आया ना, फ्रॉम वेयर डिड वी गेट दिस 42, तो दैट इज द वन स्टैंडर्ड डेविएशन। अगर आप मीन निकालिएगा, सपोज किसी साल मीन 36 आया, स्टैंडर्ड डेविएशन 6 आया, किसी साल 7 आ सकता है, किसी साल 8 आ सकता है, तो उसी स्टैंडर्ड डेविएशन को हम लोग मीन में जोड़ देते हैं। सपोज इन ए ईयर द स्टैंडर्ड डेविएशन वाज 6,
mean was 36. तो फर्स्ट स्टैंडर्ड डेविएशन जो आएगा 36 प्लस 6 42, वही आपका कट ऑफ मार्क्स है। तो वो जब 42 कट ऑफ मार्क्स बच गया, जो सिलेक्शन जोन है उसमें देखिए सिर्फ 15% स्टूडेंट बचता है, हर एक का एरिया ऊपर में लिखा हुआ है, एरो करके देख लीजिए, 34.1% है, 13.6% है, सेकेंड स्टैंडर्ड डेविएशन में 2.1% है, थर्ड स्टैंडर्ड डेविएशन में 0.1% है। तो सिलेक्शन जोन में 13 और 2 15 से 16% स्टूडेंट ही गेट क्वालिफाई कर पाता है। तो ये जो कट ऑफ जो लाते हैं ना, तो वो फर्स्ट स्टैंडर्ड डेविएशन को हम लोग कट ऑफ मानते हैं। जैसे ही उसको कट ऑफ माने तो ओनली 15% ऑफ स्टूडेंट्स विल बी सिलेक्टेड। फेयरली अगर देखें तो टॉप 15% स्टूडेंट्स क्वालिफाई किए, बाकी 85% स्टूडेंट्स आर इन द रिजेक्टेड लिस्ट एंड दिस इज एप्लीकेबल फॉर ऑल द सब्जेक्ट्स। हम लोग तो नहीं समझते, कट ऑफ 42 था, मेरा एक नंबर से छूट गया, 41 नंबर में छूट गया, बट 41 पे हो सकता है 500 बच्चा छूटा हुआ होगा, बिकॉज इस पर्टिकुलर रेंज पे बहुत सारे नंबर्स हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, मीन पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, 36 नंबर पे कम से कम 10,000 में 400-500 स्टूडेंट्स होगा 36 नंबर पे, 42 नंबर जो कट ऑफ था उस पे करीब 40-50 स्टूडेंट रहता है, उससे एक कम आइए 41 नंबर पे उस पे 100 स्टूडेंट्स होगा, तो यू आर नॉट बैक बाय वन नंबर, यू आर बैक बाय 100 स्टूडेंट्स। ओके, सो यू नीड टू कट ऑफ, गेट में आपको ये बैरियर जो है ना, फर्स्ट स्टैंडर्ड डेविएशन का ये बैरियर को पार करना होगा। नेक्स्ट प्लीज। सो व्हाट इज हाइपोथेसिस, आई थिंक अदर मे हैव डिस्कस्ड इस, एक स्टेटमेंट हम लोग लिखते हैं, ये होता है ये नहीं होता है। नेक्स्ट प्लीज, इसको हम स्किप करते हैं, बिकॉज आई थिंक हाइपोथेसिस, आई थिंक सुब्रजीत समवन एल्स इज डिस्कसिंग ना, हाउ टू फ्रेम द हाइपोथेसिस। यस, हाइपोथेसिस एंड दिस थिंग इज डिस्कस्ड बाय, विल बी डिस्कस्ड बाय ऑडिटर। ओके ओके, सो ही विल डिस्कस ऑल दिस रिजेक्शन जोन, कहां पे होता है, कहां पे क्रिटिकल एरिया है, दिस ऑल थिंग विल बी डिस्कस्ड। नेक्स्ट प्लीज, जस्ट ये सारा चीज आई थिंक विल बी डिस्कस्ड बाय अरिंदम इन दैट व्हेन दे विल डिस्कस इन डिटेल। जस्ट यू मूव नेक्स्ट, सैंपल टी टेस्ट, वन सैंपल टी टेस्ट, ये सारा चीज है, दिस ऑल आर द पार्ट ऑफ, कुछ एग्जांपल्स हमने लिए हुए थे, प्लीज मूव ऑन विद द स्लाइड्स। एग्जांपल वन था आई थिंक सुभजीत, इट्स माय इंस्ट्रक्शन टू अरिंदम ना कि थोड़ा सा एग्जांपल लेके उनको डिस्कस कर देंगे, तो दैट विल बी ठीक है। नेक्स्ट प्लीज, so these were all the examples जो हम लोग अभी discuss किए ना, how to do the with the examples, एक live examples किए हुए थे। next please, तो यहाँ पे कैसे, बस वही बताया, you get the number, उस number को आप table पे रखिए, उस table से आपको rejection zone में आएगा या acceptance zone आएगा, वही acceptance zone आप hypothesis पे जाके रख दीजिए, either your hypothesis is accepted or your hypothesis is rejected, जब भी hypothesis based काम होगा आपको यही सब process अपनाना पड़ेगा। next please, तो ये सब एग्जांपल हम लिए हुए थे, आई थिंक आई कैन शेयर दिस, एंड अगर स्टूडेंट लोग देखना चाहे तो आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड विद, वी आर शेयरिंग ऑल द, विल बी शेयरिंग द प्रेजेंटेशंस आल्सो, सो इट्स आई हैव ऑलरेडी सबमिटेड। नेक्स्ट प्लीज, ये सब वही है, उधर का जोन जो 95% के बाद वाला जो 2.5% लेफ्ट हैंड साइड, 2.5% राइट हैंड साइड, वो जो रिजेक्शन जोन होता है वो हो गया। नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट प्लीज, आप एक बार चला दीजिए, ये सब जरूरत पड़ेगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम भी आएगा जब टी टेस्ट आप करेंगे ना, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम नंबर ऑफ सैंपल माइनस 2 करना होता है, वो कुछ नहीं है, एक बार टेबल देखना सीख जाइएगा तो यू कैन डू इट। आप एक अच्छा गाइड के संपर्क में रहिएगा ना, तो योर गाइड नोज एवरीथिंग, ओनली थिंग इज दैट गाइड विल नॉट टेल यू अनटिल यू पोक देम, सो ए गुड रिसर्चर कीप्स ऑन पोकिंग देम, आप गाइड के पीछे पड़ जाइए, वरना गाइड आपको कैसे मेंडले इंस्टॉल होता है वो भी नहीं बताएगा। अच्छा गाइड है तो सबसे पहले बोलता है भाई मेंडले इंस्टॉल करो, मेंडले को आप उसको वर्ड के साथ लिंक करो, मेंडले का रेफरेंस लाइब्रेरी बनाओ, एक एक चीज बताता है, रिस फाइल क्या होता है, रिस फाइल को कैसे इंपोर्ट करते हैं, हाउ टू इंपोर्ट योर साइटेशन, अदरवाइज हम लोग भी शुरू में क्या था, हम लोग भी लिखते थे साइटेशन, ऑथर का नाम ये करके, बिकॉज नो वन टॉट अस, बहुत बाद में जाने के रिजल्ट ये भी तरीका अवेलेबल था। ओके, सो दीज आर द वेरी फाइनर थिंग्स विच योर गाइड ओनली नोज, तो गाइड के पीछे पढ़ के हाथ गोड़ जोड़ के थोड़ा सा बोलिए कि सिखा दीजिए सर मैडम, तो सिखा देता है, ऐसा नहीं है, क्योंकि व्हेन यू विल ग्रो देन ओनली योर गाइड विल ग्रो, इफ यू विल नॉट डू पीएचडी योर गाइड विल नॉट बिकम अ प्रोफेसर,
ओके हम आज प्रोफेसर नहीं एसोसिएट, इसलिए कि लड़का लोग भाग जाता था छोड़ के अगर चार पांच को पीएचडी निकला रहता तो आई वुड हैव बीन द प्रोफेसर. ओके सो व्हेन यू विल ग्रो योर प्रोफेसर विल आल्सो ग्रो. सो थैंक यू, थैंक यू सुब्रजित, एंड थैंक यू, थैंक यू विजय, थैंक यू. It was a wonderful, and very lively and jolly presentation from your end. I could see my friend back 20 years when we enjoyed together in VS Hall, and it was really lovely to have you, sir. And officially, I will give the platform to Divya. Divya, please. Okay, thank you, sir. Thank you so much, Raj sir, for your informative and insight presentation on this aspect. So your presentation will help research scholar to understand C.R. Kothari better now. Your expertise in this field is truly impressive, and we appreciate for the taking out the time in sharing your knowledge and experience with us. Your presentation was certainly given us a lot to think about and apply statistical in our research project. Once again, thank you so much, sir, for your time and expertise. It was a pleasure having you with us, sir. Thank you. Thank you, Vijay. Thank you so much for giving your time and coming. Thanks to all. Coming repeatedly, and I am really grateful to you. Whenever I call you, you do come up. You're also there in our RDC member. So thanks so much for sharing your expertise, sharing your views. I mean, this gives a moral boost to the students and all the researchers, which is very important. And things go on, you come down, you get frustrated, and then again you have to come up. So it is the process. As sir said, it is a type of meditation that you go through. Not everybody can become a researcher or can do a good research. And research can be, it can involve the minutest of the minutest thing, even the pen, pencil. इसका जो है ना सर गिव एन एग्जांपल ऑफ अ चूड़ी अ बैंगल आई विल टेल यू इवन द निप ऑफ द पेन दैट कैन बी टेकन एज अ पॉइंट ऑफ रिसर्च एंड डिटेल रिसर्च कैन बी डन ऑन दैट सो दिस इज द थिंग सो देयर इज नो एंड टू द डोमेन ऑफ नॉलेज एंड दैट इज देयर. Okay, thank you. So anybody has any questions, I think it is the platform is open, sir is here, so you can ask. Else you can also get him at his email ID, which is there in the website of NIT Patna, or I can share it with you. So any hands up? No, sir, till now nobody has raised any hand. Yes. I can see Charu Jain. Yeah, please. Can you please put on your camera? Thank you. थैंक यू सो मच सर, इतना लेमेन लैंग्वेज में समझाने के लिए. आई एम टीचिंग इन अ कॉलेज इन ग्रेटर नोएडा. सो यू सेड के बच्चों से छोटी छोटी रिसर्च शुरू कराओ, तो कैन यू गिव सम एग्जांपल्स, थोड़ा सा एलैबोरेट. आप आदमी गिनवाइए ना रोड पे, साइकिल गिनवाइए, टेम्पो गिनवाइए, दैट विल गिव यू अ डेटा को आप कन्वर्ट कर सकते हैं यूजफुल इंफॉर्मेशन में. इससे आसान काम कुछ हो सकता है क्या? आदमी गिनना रोड पे सुबह से लेके शाम तक, क्या करते हैं मोबिलिटी एनालिसिस में हम लोग गिनते हैं ना पीसीयू काउंट, क्या करते हैं वी स्टैंड ऑन द रोड कैमरा लगा देते हैं कितना कार गया, कितना स्कूटर गया, कितना ट्रक गया, उसको कन्वर्ट कर देते हैं पीसीयू से. यू गेट द व्हाट यू गेट पीसीयू को. सर एक छोटा सा क्वेश्चन और है सर, आपने बोला कि यूजीसी के जो जर्नल्स हैं जिनमें हम शुरू कर सकते हैं रिसर्च पेपर्स, कैन वी हैव सम एग्जांपल्स, जो जैसे आपने बोला वेस्ट बंगाल के हैं, उड़ीसा के हैं. यूजीसी जर्नल आप छापिए ना, 100 को जर्नल आ जाएगा आपको गूगल पे. दिल्ली नोएडा एनसीआर में ही तो सारा का हेड ऑफिस है, हरियाणा में 100 जर्नल का हेड ऑफिस है गुड़गांव में, एनसीआर में ही तो सब ऑपरेट होता है. ठीक है सर, ठीक है, थैंक यू सो मच. बोल ना, आप अपने प्रोफाइल में यूजीसी इंडेक्स जर्नल लिखते हैं तो थोड़ी है कि आपका वैल्यू कम होता है, नहीं से तो कुछ तो अच्छा है ना. आपका पेपर इज इम्पोर्टेंट, आपका क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव रिसर्च. यू से दैट कि दिस इज अ गुड, आप इंटरव्यू में जाइए बोले कि आई हैव डन अ वंडरफुल वर्क, आप उसको बताइए. वो समझ रहा होगा कि ऐसे ही लिख दिया, शो देम कि व्हाट यू हैव डन इट, दैट
कंटेंट इज मोर इम्पोर्टेंट देन इन विच जर्नल. आई हैव सीन कि साधारण से साधारण काम आपका एल्सेवियर में छपा हुआ है, कुछ नहीं है, बढ़िया लाइन में लिखा हुआ है, स्ट्रक्चर्ड है, वर्क इज नथिंग. ठीक है, हम लोग का जानते हैं व्हाट हमारे साथ. एक तो अंग्रेजी अच्छा आता नहीं है, तो आपको बोलेगा इंग्लिश इज नॉट गुड, ग्रामरली लगाइए, विल बोल्ट लगाइए, तो भी लगेगा. बिकॉज आजकल ना दिस हैज बिकम ए प्रोफेशन, सब जगह एजेंसी लगा हुआ है, दे चार्ज ए ह्यूज. आपका पेपर का मैन्युस्क्रिप्ट तैयार करेगा, आपके डेटा को अरेंज करेगा, आपके डेटा में साइटेशंस डालेगा, व्हाट दे वांट. ओके, तो पूरा एक ना एक वी नो इट हाउ दिस होल एकेडमिक मैकेनिज्म ऑफ दिस एल्सेवियर का काम करता है. And we are lacking. This is entire another business, tertiary yes. sector business which has developed. Hmm. Yes, बहुत सारे messages भी आते हैं. आपको पता है even you can publish a book in online in Google Book. Yes, online. आपका ISBN number issue. ISBN number issue हो जाएगा. You write a poem, okay? आप पोएम लिखिए, आईएसबीएन नंबर आपको एकदम फ्री मिलेगा. आप देयर आर वेरियस पब्लिशर्स जो कि ऑनलाइन पब्लिश कर देगा, pothi.com यू दे विल पब्लिश योर बुक. अगर आप एक किताब भी छपवाना चाहते हैं तो दे विल गिव यू वन बुक विद आईएसबीएन नंबर विद ऑथरशिप. यू कैन लॉन्च इट ऑन Amazon, यू कैन लॉन्च इट ऑन ये Flipkart, कोई पैसा नहीं लगता. आई एम श्योर ऑल ऑफ यू नो दिस पर्सन, दिस एक्सपर्ट बीके दास, ओनली एटलीस्ट बाय हिज गेट बुक, राइट? ही इज नोन पैन इंडिया फॉर हिज बुक. But if you look into the publisher who has published his book, is a very local publisher. Local publisher nahi hai, Subhaji. That book is published by my in-house only, not local publisher. Ha! That I am not telling that. So what he has done is, he did not give it to any good publishing house. He published it himself. Yes, apne publish kijiye na, aur apne bechiye na. That is not his profession. That is not his profession. आपका जो भी ऑर्डर आता है मैं खुद डिस्पैच करता हूं उस ऑर्डर को. इट्स नो पब्लिशर इज देयर, पब्लिशर को क्यों पैसा देंगे भाई? बट स्टिल ही इज नोन बिकॉज़ ऑफ द क्वालिटी एंड आई एम श्योर पोस्ट हिज फर्स्ट एडिशन एनीबॉडी हु हैज क्वालिफाइड गेट और इवन प्रिपेयर्ड फॉर गेट हैज लुक्ड इनटू हिज बुक. यस, एग्री. थैंक यू. आई थिंक वी आर रनिंग इन टाइम. More questions? Yes. I think questions mail pe daal dena. Pravash. Yes. Pravash is there. He's there. So we'll end with this question, Vijay. 1-5 minutes more. Okay. Good afternoon, sir. Yes. Good afternoon. Sir, actually there is a doubt in my mind. I can say it's a conception or misconception. I don't know. If the people who do research, with they come out with negative or insignificant results. Are less likely to be published, which I think would lead to overestimating the effectiveness of the interventions provided. So, what should be the process? Yes, sir. What should the process? एक journal I will tell you, Journal of Pharmacy से related है, Journal of Pharmaceutical Negative Results. ठीक है? इसका मतलब ये नहीं कि if you do a result, तो हमको थोड़ी ना पता है वो positive जाएगा किस direction में जाएगा. अभी हम लोग देख रहे थे ना कि when you do test करते हैं तो वो selection में जाएगा कि rejection में जाएगा, we don't know. हमने research किया, जिधर गया जो है why to manipulate it? ठीक है, तो जो इसीलिए बोले ना कि जहां आप data manipulation कीजिएगा you will not be confident. Data अगर आपके पास सही है तो you can confidently stand. अगर आपका jury में कहे कि ऐसा नहीं हो सकता है, statistically आप strong है, data collection strong है, you can strongly stand with your own words. Whatever you have given is correct, to correct. So, aapke samne jo jury hai, they cannot confront you. But thing is that statistically, aap down nahi hona kis kahin pe bhi. Result, we do. Yes, sir. Arre, bahut sara ye jo experiments ya bahut sara invention hua hai, negative invention hi to hua hai. Aapka wo X-ray is a famous example. Khoj rahe the kuch, nikal gaya kuch. Aapka wo इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जहां पे ब्लेड मूव करने लगा था करंट फ्लो कराने से, दिस वाज ऑल एक्सीडेंटल रिजल्ट्स. तो एक्सीडेंटली भी निकल रहा था, कभी आप खोज रहे हैं कुछ निकल गया कुछ, तो इसी से तो नाम हो गया. तो नेगेटिव तो उधर से पार्ट ऑफ द रिजल्ट, कुछ नहीं, वो ट्रेंड तो चेंज करना पड़ेगा. ओके, यस सर, थैंक यू. ओके, थैंक यू प्रोफेसर दास, थैंक यू. एंड दिस सेशन, हां
Thank you. But before I we formally end this and I hand over the mic to the platform to Divya, I would like to say that tomorrow morning first session, which was supposed to be by Professor Arindam Biswas from IIT Roorkee, due to some technical issues and some problem on his side, his pre-engagements, the session has been swapped by my session. So instead of his session, you'll be having my session, which was supposed to be on day 5. It will be in the first half from 10 a.m. to 11:30 in day 4. So that will be on research ethics and report writing techniques. So which I'll be taking from 10:30 to 11. That is so kindly note that and be on time. Okay, so Divya, please. Yes, sir. So I think I'll conclude the day. Thank you, all the speakers and attendees, for the making third day of this FDP successful. We had a very insightful presentation and discussion on various research related topic. As we conclude day 3, I would like to remind you everyone to log in on time on day 4, which promises to be just engaging as today's presentations. We have more exciting presentation and discussion lined up, so we don't want you all to miss it. So please log in on time, as today's presentation was started late because of the less attendees. So thank you once again, and again I am reminding you that tomorrow's first presentation is by Dr. Shubhrajit Banerjee Das, sir. So see you bright and early tomorrow. Thank you, sir. Thank you, sir. लिंक तो मैंने भेजा है ना तुमको, तो वो मैं इसका शेड्यूल भी आपको भेज देता हूँ, और सुबह